Tech Talk number 6 by CST and IEEE 6. I am Amna Ahmed, Executive Human Resource at CSC NEST, is the session moderator, and my co-moderator Kamal Mehreen, who is Executive Event Admin Events IEEE 6. So this is basically from NEST Cybersecurity Club and IEEE 6. NEST Cybersecurity Club is a NEST-based club that knows the threats of online world, not knowing how to stay safe, no viable source to learn from, still being a victim to basic attacks. Motives of our club is to enable a secure environment and empower the people with the latest technological trends, allowing you to know the weakness of your design and also setting a basic path for those who don't want to pursue the field. Our co-host for this tech talk is IEEE 6, which is Institute of Electrical and Electronics Engineering, a woman in engineering. IEEE WIE is a Sikh NEST-based club, NEST chapter of world's most elite student organization that is dedicated to advance the technology innovation and excellence. Dedicated to promote women engineers to excel in their professional skills and innovate them for a better tomorrow. Now I will hand over to Kamal, who will briefly describe you about the topic of today's tech talk. Thank you, Amna. Our topic for today is regarding the WordPress. WordPress is a web publishing software that you can use to create a beautiful website or a blog. It just may be the easiest and the most flexible blogging and the website content management system, CMS, for the beginners. Next slide. The instructor for our session is Hassan Ali Mahmood. He is a senior WordPress developer at Nustec Technologies. He is a web developer at Graffiters. He is a team lead web and IT at CSC NUST, and he is a core team member web and IT at DSC NUST. Discipline expected from the audience. Number one, please don't turn on your mics. Number two, write the questions in the chat for the question and answer session. Number three, we will have a separate question answer session at the end. And in case of any issue, please raise your hands. We hope that you will have an informative session with us and you learn something valuable from it. Now I will hand over the control to our instructor, Hassan. Assalamu alaikum, everyone. Am I audible? Yes, you are audible. Let me share my screen. Okay. So, assalamu alaikum, everyone. I'm your instructor today. my name is Hassan Ali. I'm doing BSc and I'm a third year student. I'm a team lead web and IT at CSC NEST. I'm a web developer at Graffiters. I have a working experience of 1.5 years in WordPress development. So let's discuss our agenda. We will discuss today what is WordPress, difference between WordPress.org and WordPress.com. हम जो WordPress install करेंगे उसके बाद फिर हम सबसे पहले इसको discuss करेंगे कि live server में, local server में कैसे install करना है, उसको live server में कैसे deploy करना है, फिर हम discuss करेंगे what are themes and plugins, हम WordPress की basic settings करेंगे, उसके बाद फिर हम डिस्कस करेंगे कि एक पेज बिल्डर और थीम बिल्डर में क्या फ़र्क होता है अगर हम वेबसाइट बनाते हैं और जो डिफरेंट पेज बिल्डर्स हैं जैसे गुटेनबर्ग एलिमेंटर बिजी और विजुअल कंपोजन के दरमियान फ़र्क क्या है और हम एलिमेंटर क्यों यूज़ करते हैं एलिमेंटर इतना पॉपुलर क्यों है और हम एक पेज डिज़ाइन करेंगे यूजिंग एलिमेंटर उसके बाद फिर हम कुछ एडवांस टॉपिक्स डिस्कस करेंगे चाइल्ड थीम जैसे और वू कॉमर्स अगर हम मैं एंड प्रोडक्ट दिखाता हूँ आपको हम जो आज वेबसाइट डेवलप करने लगे हम जो वेबसाइट डेवलप करेंगे कुछ ऐसी होगी उसका होम पेज ऐसे होगा ये पेज हम एलिमेंटर को यूज़ करके डिज़ाइन करेंगे और ब्लॉग का पेज कुछ ऐसा होगा और शॉप का पेज उसका इंटरफेस कुछ ऐसा होगा
और फिलहाल आज हम चार पेज देखेंगे, होम पेज, ब्लॉग पेज, और इतना टाइम नहीं होगा इस सेशन में, 2 आवर्स में एक हम सारे पेजेस डिज़ाइन करें, उसको डेवलप करें। लेकिन मैं आपको बता दूंगा कि आपने किन किन क्राइटेरियाज़ को मद्देनज़र रखना है। सो लेट्स स्टार्ट। व्हाट इज़ वर्डप्रेस? वर्डप्रेस क्या एक ओपन सोर्स ब्लॉगिंग एंड कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। वर्डप्रेस जो बेस बना है वो PHP और MySQL की बेस पे बना हुआ है। अच्छा, अब वर्डप्रेस जो है, जो टोटल मार्केट है CMS की, उसमें 60% शेयर वर्डप्रेस का है। और अच्छी बात ये है कि वर्डप्रेस में जो डेली वेबसाइट बनती है इंटरनेट पे, गूगल में इंडेक्स होती हैं, उसमें 600 to 700 वर्डप्रेस पे डेवलप होती हैं। अच्छा, अब लोगों को ज़्यादातर कन्फ्यूजन होती है कि wordpress.org और wordpress.com में फ़र्क क्या है। आज हम जो डिस्कस करेंगे wordpress.org करेंगे, लेकिन हम देखते हैं कि wordpress.com और wordpress.org में क्या फ़र्क है। आपने साथ साथ में इस सेशन में हम एक जो जितने भी मटेरियल यूज़ करेंगे उसकी जो लिंक है, मैंने सारा मटेरियल मैंने ड्राइव में अपलोड किया, उसकी लिंक आपको चैट बॉक्स में मिल जाएगी। तो जो भी कंटेंट होगा मैं, जो मैं यूज़ करूँगा, आपको ड्राइव में मिलेगा, आप सबसे पहले वो डाउनलोड कर दें। अच्छा, सबसे पहले इस टेबल में हम देख लेते हैं wordpress.org और wordpress.com। अगर आप wordpress.com ओपन करेंगे और यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो आपको सबसे पहले फ्री डोमेन मिलेगी और फ्री होस्टिंग मिलेगी। लेकिन जब आप wordpress.com में लॉगिन करेंगे तो आपकी जो भी डोमेन होगी उसके साथ .wordpress.com लगेगा और होस्टिंग भी साथ मिलेगी। लेकिन उसमें जो है, उसमें लिमिटेड चीज़ें हैं, आप जो थीम है वो कस्टमाइज़ नहीं कर सकते। आपको जो लिमिटेड 20 to 30 थीम्स होंगी वही आप लिमिटेड यूज़ कर सकते हैं। आप प्लगइन का कंट्रोल आपके पास नहीं होता, बैकअप और सिक्योरिटी होती है। लेकिन यानी कि आप फुल फ्लेज वेबसाइट डेवलप नहीं कर सकते wordpress.com में। अगर हम wordpress.org में जाएं तो wordpress.org में सारा कुछ फ्री है, फ्लेक्सिबल है, लेकिन आपको वेब होस्टिंग और डोमेन नहीं मिलेगी। यानी कि आपको वेब होस्टिंग और डोमेन खुद बाय करनी पड़ेगी अगर आप वर्डप्रेस में डेवलपमेंट करनी है। लेकिन हम सबसे पहले आज देखेंगे कि सबसे पहले हम इसको लोकल एनवायरनमेंट में अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करेंगे और उसमें वहाँ पर डेवलप करेंगे, और हम उसी को जो हम वेबसाइट डेवलपमेंट करेंगे उसको cPanel यानी कि लाइव सर्वर में डिप्लॉय भी करेंगे। अब चूंकि हम यहाँ पर जो डोमेन और होस्टिंग मिलती है उसको आपको पे करना पड़ता है, उसकी आप पेमेंट करते हैं तब आपको उसकी डोमेन मिलती है और होस्टिंग मिलती है। लेकिन मैं आज आप लोगों को एक फ्री वेबसाइट बताऊँगा जिसमें आप टेस्टिंग के लिए फ्री डोमेन भी यूज़ कर सकते हैं और होस्टिंग भी यूज़ कर सकते हैं। तो सारी डेवलपमेंट आज आप वहाँ पर करेंगे। इसका फ़ायदा ये होगा कि यानी कि आपको ज़ीरो इन्वेस्टमेंट के साथ आप स्टार्ट कर सकते हैं। आप जो है अपनी जितनी भी वेबसाइट है, पोर्टफोलियो है, वो फ्री सर्वर में बना सकते हैं और उसके बाद फिर यानी कि आप जॉब विन कर सकते हैं इस तरह आराम से। अच्छा, सबसे पहले हम वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर देते हैं। यहाँ से आप wordpress.org में जाएंगे। हम आज जो डिस्कस करेंगे सब कुछ wordpress.org में करेंगे, यानी कि wordpress.org करेंगे, क्योंकि इसमें सारा कुछ लिमिटेड होता है, कुछ फ्लेक्सिबल नहीं होता। लेकिन अगर आप wordpress.com में लॉगिन करेंगे और यहाँ पर आप अपना ब्लॉग क्रिएट करते हैं, wordpress.com बेसिकली ब्लॉग के लिए यूज़ होता है, यानी कि आपने जो ब्लॉगर्स होते हैं वो अपनी पोस्ट के लिए वो आप आराम से कर सकते हैं। आप कोई भी थीम यूज़ कर दें वहाँ पर पोस्ट क्रिएट करें। लेकिन अगर आप wordpress जब लॉगिन करेंगे wordpress.com में, उसमें आपको वो ऑप्शन देंगे कि आप प्रीमियम वर्जन बाय करें। अगर आप wordpress.com का प्रीमियम वर्जन बाय करते हैं तो wordpress.org ही बन जाता है, यानी कि जितनी भी फ्लेक्सिबिलिटीज wordpress.org में होती हैं वो आपको wordpress.com में मिल जाएंगी अगर आप wordpress.com में प्रीमियम वर्जन बाय करेंगे। अच्छा, सबसे पहले आपने wordpress.org में आना है और यहाँ पर गेट wordpress और ये wordpress डाउनलोड कर दें। जो मैंने ड्राइव लिंक सेंड की है उसमें आपको वो ये पहले से मिलेगा wordpress डाउनलोडेड zip फाइल, लेकिन आप यहाँ से डाउनलोड कर लें अगर नहीं किया। करंटली wordpress का वर्जन चल रहा है 5.7.1। अच्छा, अब चूंकि मैंने डिस्कस किया है कि wordpress.org PHP और MySQL की बेस पे बना हुआ है, तो जितने भी डेवलपर्स हैं उनको पता होगा कि अगर हम PHP और MySQL को रन करते हैं उसके लिए हमें सर्वर चाहिए होता है। यानी कि अगर हम अपने PC या लैपटॉप में भी रन करेंगे तो हमें उसके लिए एक लोकल सर्वर चाहिए होगा। तो जो डेवलपर्स हैं उनको पता होगा कि हम जो PHP की जो कस्टम एप्लीकेशन भी बनाते हैं उसके लिए हमें एक लोकल होस्ट चाहिए होता है, और उसको अभी आपको यहाँ पर चलाने के लिए XAMPP डाउनलोड करना होगा। अगर आप लोग के पास डाउनलोडेड नहीं है तो आप पहले से डाउनलोड कर लें XAMPP। अगर आप विंडोज़ के यूज़र हैं तो आपने XAMPP डाउनलोड करना है। अगर आप लिनक्स के यूज़र हैं तो आप LAMP डाउनलोड कर लें। मैंने जो वहाँ पर ड्राइव की लिंक है उसमें इन्फो के सेक्शन में लिंक दी हुई होगी। और अगर आप मैक के यूज़र हैं तो आप MAMP डाउनलोड करेंगे। मेरे पास ये इंस्टॉल है पहले से,
आप सबसे पहले इंस्टॉल कर रहे हैं, मैं जब तक 2 मिनट वेट करता हूँ, अगर आपके पास इंस्टॉल नहीं है। Hassan, we have a question that kindly repeat what to download. जी, we have a question from Aisha Tahir. She is saying to kindly repeat what to download for Windows. Windows के लिए आपने XAMPP download करना है, जो मैंने आप लोगों को जो folder send किया है उसमें info का एक टेक्स्ट फाइल होगी, उसमें मैंने लिंक दी है। आपने ये XAMPP पे क्लिक करना है, XAMPP लिखे हैं और ये डाउनलोड करना है आपने। वैसे अगर आप लिनक्स के यूजर हैं तो आप XAMPP भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पहले से PHP के डेवलपर हैं तो आपके पास होगा लैम्प और मैप। गाइज, आर यू डन विद इट? तो हम आगे बढ़ते हैं। अगर ये फोल्डर आपने इंस्टॉल किया है तो वर्डप्रेस 5.7.1 वर्जन आपको पहले से डाउनलोडेड मिलेगा। और अगर आपने XAMPP अभी इंस्टॉल कर लिया है तो आपको जो जहाँ पर आपकी विंडोज है, जो भी लोकल डिस्क है, उसमें आपको XAMPP का फोल्डर मिलेगा और HT डॉक्स का यहाँ पर फोल्डर मिलेगा एक। हमने जो अपनी वर्डप्रेस की डाउनलोड की है, ये वाली जो आपने zip फाइल डाउनलोड की, आप सबसे पहले ये ओपन करेंगे। ये सारी फाइल्स होंगी, हमने ये सारी फाइल्स कॉपी करके एक्सट्रैक्ट करके जो हमारा HT docs का फोल्डर था, अगर आपने XAMPP डाउनलोड किया है वहां पर पेस्ट करनी है, क्योंकि हम जो है ये वाली सारी फाइल्स ओपन करेंगे अपने लोकल। तो सबसे पहले आप ये सारी एक्सट्रैक्ट करें, सी फोल्डर जहाँ XAMPP डाउनलोड किया है, फोल्डर में आपको HT docs का एक फोल्डर मिलेगा। हाँ, अब जो आपने जो भी अपने इस वेब फॉर एग्जांपल मैं रख देता हूँ, तो
यहाँ पर आप एक्सट्रैक्ट कर दें। अब ये हमारे पास PHP की फाइल्स आ गई जो हमने अपने सी फोल्डर में एसी डॉक्स में किया है। अब मैं एक जो PHP और SQL की बेस पे, अब हमारी जो वेबसाइट है उसमें ज़ाहिर है एक PHP की फाइल्स होंगी, कोडिंग होगी और डेटाबेस होगी। तो हमारे पास ये PHP की फाइल्स हो गई, लेकिन अभी इस PHP की फाइल्स को अपनी डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना होगा। ये हमारे पास PHP की फाइल्स अभी हमारी किसी डेटाबेस के साथ कनेक्टेड नहीं है। तो इस प्रोजेक्ट को रन करने के लिए हमें सबसे पहले इस इन फाइल्स को अपने एक डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना होगा। उसके लिए आपने अगर कॉल कर लिया है तो आप जाएंगे होस्ट PHP माई एडमिन लोकल होस्ट स्लैश PHP माई एडमिन। अब यहाँ पर हम डेटाबेस क्रिएट करेंगे। इस जो डेटाबेस यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे उसको हम इन फाइल्स के साथ कनेक्ट करेंगे। अब सबसे पहले आप यहाँ पर क्या करें, एक न्यू डेटाबेस क्रिएट करें। अब इस जो आपने डेटाबेस क्रिएट किया इसका नाम याद रखना है, क्योंकि अभी हम जब रन करेंगे, अब ये जो हमने यहाँ पर अपनी फाइल्स डाउनलोड की, ये फोल्डर का नाम है आपने याद रखना है CSC WordPress जैसे मैंने लिखा है। अब इसको ओपन करने के लिए आपने इस लिंक पर जाना होगा, लोकल होस्ट स्लैश जो आपने उस फोल्डर का नाम रखा है। अगर आपसे ये लोकल होस्ट की अगर इंस्टॉल नहीं हो रहा है, ज़ैप में कोई मसला आ रहा है, अगर आपसे ये नहीं चलता तो आप परेशान नहीं होना, क्योंकि हम सारी डेवलपमेंट लाइव सर्वर में करेंगे और इसमें कोई इशू नहीं आएगा। वो एक मिनट में ही उसमें वर्डप्रेस भी इंस्टॉल हो जाता है, तो हम सारी डेवलपमेंट सिर्फ उसी में करेंगे। डिस्कस करने का मकसद ये है कि आपको अगर कोई प्रोजेक्ट मिलता है, फॉर एग्ज़ाम्पल आपको भी क्लाइंट का प्रोजेक्ट मिलता है, फ्रीलांसिंग करें, आपको क्लाइंट का प्रोजेक्ट मिला है लेकिन अभी उसने होस्टिंग और बाय नहीं की, डोमेन बाय नहीं की, और वो आपको कहता है कि आप सबसे पहले प्रोजेक्ट डेवलप कर लो, उसके बाद फिर हम वो प्रोजेक्ट शिफ्ट कर देंगे। तो आपको ये सारा प्रोसेस पता होना चाहिए कि आप सबसे पहले प्रोजेक्ट डेवलप करोगे और उसको दिखाओगे कि आपने डेवलप कर लिया है, उसके बाद फिर आप उसको शिफ्ट कर सकते हो अपने लाइव सर्वर में। तो और आप अपनी प्रैक्टिस के लिए भी कर सकते हो, अगर आपके पास कोई डोमेन और होस्टिंग नहीं है स्टार्ट में तो आप यहाँ पर अपनी लोकल होस्ट में प्रैक्टिस करो। अच्छा, अब ये लोकल होस्ट की लिंक हमने अगर ओपन किया तो आपको ये इंटरफेस नज़र आएगा। अब ये वर्डप्रेस की इंस्टॉलेशन करें हम अपने लोकल होस्ट सर्वर पर। अब ये सबसे पहले हमें जो ये डेटाबेस था उसको इसके साथ कनेक्ट करना है। आप यहाँ पर सबसे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करें, कंटिन्यू, लेट्स गो। अच्छा, अब यहाँ पर ये वर्डप्रेस के डेटाबेस का नाम मांग रहा है। अब हमने यहाँ पर डेटाबेस जो क्रिएट किया था उसका नाम हमने रखा था CSE सेशन, तो मैं उसी का नाम दूंगा। आपने जो भी डेटाबेस का नाम वहाँ पर क्रिएट किया, जो डेटाबेस क्रिएट किया वही यहाँ पर देना है। अच्छा, अगर आपने XAMPP इंस्टॉल किया, आप विंडोज़ के यूज़र हैं, तो आपका यूज़र नेम होगा रूट, ये डिफ़ॉल्ट है, आपका यूज़र नेम होगा रूट और आपका पासवर्ड होगा ब्लैंक। लेकिन अगर आप लैम्प वो उसके लिनक्स के यूज़र हैं तो आपका यूज़र नेम रूट होगा और पासवर्ड भी यही होगा, लेकिन अगर आप मैक के यूज़र हैं तो आपका यूज़र नेम रूट और पासवर्ड भी रूट होगा। आपको ये बात अगर समझ नहीं है तो मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, अगर आप विंडोज़ के यूज़र हैं तो यूज़र नेम आपका रूट होगा और पासवर्ड ब्लैंक होगा, आपने कोई पासवर्ड नहीं देना। लिनक्स के केस में भी यही है, लेकिन अगर आप मैक के यूज़र हैं तो आपको यहाँ पर पासवर्ड रूट देना होगा, वरना ये सबमिट नहीं होगा, ये कनेक्ट नहीं होगा डेटाबेस। और बाकी ये सारी चीज़ें ऐसी रहनी है, डेटाबेस होस्ट, लोकल होस्ट और ये टेबल के फ्रिक्स यही रहने दें। अच्छा, अब ये इंटरफेस नज़र आएगा। ये जो है हम ये सेटिंग करेंगे वर्डप्रेस की क्रेडेंशियल्स, यानी कि आपने जो वेबसाइट बनाई उसका टाइटल क्या होगा। टाइटल मीन कि ये जो स्टार्ट में ये नज़र आ रहा है, यहाँ पर टाइटल आ रहा है माय ब्लॉग,
क्योंकि यहाँ पर मैंने कोई टाइटल नहीं दिया था। अगर आपने यहाँ पर साइट का टाइटल जो देना है, ये बाद में चेंज हो सकता है लेकिन स्टार्ट में आपको देना पड़ता है। यहाँ पर मैं दे देता हूँ सेशन और यूज़र नेम देना है। अच्छा, ये यूज़र नेम और पासवर्ड होगा जब हम वर्डप्रेस को लॉगिन करेंगे। जब भी हम वर्डप्रेस को लॉगिन करेंगे तो ये यूज़र नेम और पासवर्ड यूज़ होगा। अच्छा, वर्डप्रेस का जो यूज़र नेम होता है, आपको ये याद रखना है कि जो वर्डप्रेस का यूज़र नेम आप एक बार दे देते हैं वो चेंज नहीं हो सकता। तो आपने ये एक बार सोच समझ कर देना है, लेकिन पासवर्ड बाद में चेंज हो सकता है। तो आप कोई भी यूज़र नेम दे दें लेकिन फिर वो बाद में चेंज नहीं होगा, और पासवर्ड भी आप कोई भी दे दें। फिलहाल मैं एडमिन दे देता हूँ। साइट का टाइटल देना है, यूज़र नेम देना है और पासवर्ड देना है, और अपनी ईमेल देनी है। यही ईमेल आपकी एडमिन ईमेल होगी वर्डप्रेस में। लॉग इन करते हैं हम। अच्छा, जो वर्डप्रेस की लॉग इन लिंक होती है ऊपर, ये देखें, ये पीएचपी की फाइल है इस फोल्डर में, डब्ल्यू पी लॉग इन। तो आपका अगर आप फर्स्ट टाइम लॉग इन करेंगे तो आपने डब्ल्यू पी लॉग इन की लिंक देनी है, डब्ल्यू पी यानी कि स्लैश के साथ डब्ल्यू पी लॉग इन लिखना है। और यहाँ पर जो हमने पीछे क्रेडेंशियल दिए थे, यूज़र नेम और पासवर्ड, वही यहाँ पर लिखना है और लॉग इन कर दें। अच्छा, इनिशियल इंटरफेस आपको ये नज़र आएगा। अब ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे स्टार्ट में, ये सारी जो बेसिक सेटिंग्स हैं और बाकी सारी चीज़ें हम जो डिस्कस करेंगे और डेवलप करेंगे वो लाइव सर्वर में ही करेंगे। ये सिर्फ आपको समझाना था कि लोकल होस्ट में इंस्टॉल कैसे करना है, और एंड पे मैं बताऊँगा कि आपने जो ये सारा इंस्टॉल किया है ये आपने लाइव सर्वर पर डिप्लॉय कैसे करना है। या तो देखें, दो सिनेरियोज हो सकते हैं आपको, या तो क्लाइंट का प्रोजेक्ट मिला है, आपने पहले लोकल होस्ट में करनी है डेवलपमेंट, उसके बाद शिफ्ट करना है, या ऐसे हो सकता है आपको क्लाइंट डायरेक्ट होस्टिंग दे दे और डोमेन दे दे और बोले आपने लाइव डेवलपमेंट करनी है, यानी कि जितनी भी डेवलपमेंट करनी है वो लाइव करनी है। तो उसके लिए अभी फिलहाल तो आप लोग के पास कोई, यानी कि उसके लिए डोमेन होस्टिंग परचेज करनी पड़ती है, लेकिन एक वेबसाइट है फ्री जिसमें आप डोमेन और होस्टिंग आपको मिल सकती है और आप प्रैक्टिस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। आपने लिखना है इन्फिनिटी फ्री। मैंने जो ये फोल्डर है इसमें इन्फो के सेक्शन में मैंने लिखी लिंक दी हुई होगी, इन्फिनिटी फ्री वेबसाइट का नाम है। इस वेबसाइट में आके आपने सिर्फ लॉगिन करना है, सिंपल लॉगिन का प्रोसेस है। आपने ईमेल देनी है और पासवर्ड देना है, और कंफर्म पासवर्ड करना है, आपका अकाउंट बन जाएगा। ये अगर आप पहली बार यहाँ पर अकाउंट बना रहे हैं तो ये आपको पहले ईमेल देनी होगी, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड करके आपका अकाउंट बन जाएगा। मेरा अकाउंट बना हुआ है तो मैं साइन इन कर देता हूँ। अच्छा, जब आप पहली बार लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पर कोई अकाउंट्स इस तरह के नज़र नहीं आ रहे होंगे, कोई डोमेन नहीं नज़र आ रही होगी, ये ब्लैंक ये इंटरफेस ही होगा, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं नज़र आ रहा होगा। सबसे पहले आप इस स्टेप तक पहुँच जाएँ, क्योंकि उसके बाद हम जो है लाइव डेवलपमेंट इसी पे ही करेंगे और सब कुछ इसी पे होगा, और बहुत आसान प्रोसेस है, यानी कि आप अपनी इसके पोर्टफोलियो के भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें अनलिमिटेड हो सकती है, यानी कि आपको एक अकाउंट में तीन डोमेन मिलेंगी, लेकिन डोमेन के अंदर आप सब डोमेन क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आपकी ये तीन आपने क्रिएट कर ली हैं और something like that, can you please explain that? Local host वाला, local host में आपने ये PHP my admin में जाना है, PHP my admin, और यहाँ पर अपना database create करना है। simple, ये link है इसकी, local host slash PHP my admin, और यहाँ पर अपना database create करना है। सिर्फ यहाँ पर सिर्फ create करना है, उसका नाम याद रखना है। उसके बाद जो आपने WordPress install किया था, यानी कि जो ये folder था उसको आपने जहाँ पर extract किया था, extract कहाँ करना है मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। आपने C folder में जाना है,
और जहाँ आपने जैम इंस्टॉल किया है, जहाँ पर भी आपने जैम इंस्टॉल किया है वहाँ पर आपने जाना है, और एस टी डॉक्स, और यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट करके वो जो वर्डप्रेस की फाइल्स थी जो हमने जिप डाउनलोड की थी, उस फोल्डर में आपने वहाँ पर वो सारी एक्सट्रैक्ट कर देनी है, पेस्ट कर देनी है। उसके बाद सिंपल आपने वो लिंक ओपन करनी है लोकल होस्ट और स्लैश, और जो आपने फोल्डर का नाम रखा है इसमें एस टी डॉक्स के अंदर आपने जो फोल्डर का नाम रखा है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर रखा था सी एस सी वर्डप्रेस, मैंने ये वाला फोल्डर का नाम रखा था, तो लोकल होस्ट स्लैश आपने उस फोल्डर का नाम देना है। जब आप वो नाम देंगे तो स्टार्ट में जो यानी कि जो अभी इंस्टॉलेशन का प्रोसेस था, आपने उस डेटाबेस का नाम देना है तो वो कनेक्शन हो जाएगा। आई गेस इट्स क्लियर। अगर आपका पीएचपी में एडमिन वर्क नहीं कर रहा है स्टार्ट में, या कोई इशू आ रहा है, तो मैंने आपको बताया कि हम सारी डेवलपमेंट लाइव सर्वर में ही करेंगे। आप इसमें इन्फिनिटी फ्री में आके लॉगिन कर लें, यहाँ पर इन्फिनिटी फ्री में है, और यहाँ पर अपना अकाउंट बना दें सिंपल। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आगे आपने क्या करना है। जो पासवर्ड है वो ब्लैंक होगा, अगर आप विंडोज़ के यूज़र हैं तो आपका जो पासवर्ड है वो ब्लैंक होगा। आपका यूज़र नेम होगा रूट, डेटाबेस का मैं बता रहा हूँ, डेटाबेस का यूज़र नेम आपका रूट होगा और पासवर्ड कुछ भी नहीं होगा, आपने ब्लैंक छोड़ देना उसे। अच्छा, अगर आपने यहाँ पर लॉगिन कर लिया है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, शेयर द लिंक ऑफ इंफिनिटी वाला जो है वो उसका चैट में आप लिंक शेयर कर देंगे। अच्छा, आप सबसे पहले यहाँ पर लॉग इन कर दें अपना अकाउंट। आप अपने एक ईमेल अकाउंट पे तीन डोमेन्स क्रिएट कर सकते हैं इसमें, लेकिन अगर आप दूसरा, अगर आपने और भी क्रिएट करने हैं तो आप कोई दूसरी ईमेल यूज कर लें तो आपको वहां पर भी तीन डोमेन क्रिएट करने को मिलेंगी। अच्छा, अगर आपने यहाँ पर लॉगिन कर लिया तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, क्रिएट अकाउंट पे। आपने यहाँ पर अपने डोमेन का नाम लिखना है, जो भी आप डोमेन का नाम देंगे, मैं सी एस सी वर्डप्रेस दे देता हूँ। और यहाँ पर आपको चूंकि ये फ्री में दे रहे हैं तो आपको एक ये सब एक्सटेंशन इसके साथ होगी, तो आप कोई भी दे दें, मैं apc.com दे देता हूँ। और अगर ये आप सर्च करेंगे, अगर ये कोई डोमेन पहले से एग्जिस्ट करती होगी तो आपको एरर आएगा, लेकिन अगर वो डोमेन एग्जिस्ट नहीं करती होगी तो ये अकाउंट आपका क्रिएट हो जाएगा, डोमेन क्रिएट हो जाएगी। अच्छा, अब आपकी ये डोमेन क्रिएट हो गई है, यानी कि आपकी डोमेन होस्टिंग अब मिलेगी, मिल गई है, आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब सबसे पहले व्यू क्लाइंट एरिया में जाना है, और यहाँ पर इसमें आपको सारी डिटेल्स मिलेंगी अपने अकाउंट की, जो आपने अकाउंट क्रिएट किया है, आपके SQL की डिटेल्स, आपकी FTP की डिटेल्स, सारी डिटेल्स और पासवर्ड आपको इस सेक्शन में मिलेगा। उसके बाद अगर आपने सी पैनल ओपन करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा, कंट्रोल पैनल।
सी पैनल के इंटरफेस कुछ ऐसा होगा। अच्छी बात ये है कि जितने भी होस्टिंग हैं अकाउंट्स होते हैं गोडैडी, ब्लू हेस्ट, ब्लू होस्ट, साइड ग्राउंड, सबके जो सी पैनल होते हैं उनके इंटरफेस ऐसे ही होता है सेम। तो अगर आपने इसमें प्रैक्टिस कर ली तो आपको जो आप बाय करेंगे जब आप प्रोफेशनल वर्क करेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। अच्छा, आप सबसे पहले थोड़ा बहुत मैं इसका बता देता हूँ कि जो हमारी वर्डप्रेस की फाइल्स होती हैं, जब भी हम सी पैनल में या लाइव सर्वर में अपना वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हैं तो हमारी जितनी भी वर्डप्रेस की फाइल्स होती हैं वो हमारी इस फाइल मैनेजर में होती है, और जो हमारा डेटाबेस होता है वो इस MySQL डेटाबेसिस में होता है, और जिस तरह हमारे पास PHP MyAdmin लोकल होस्ट का होता है इसी तरह हमारे पास ये सी पैनल में भी होता है। यानी कि जितने भी हमारे पास वर्डप्रेस की हमारे प्रोजेक्ट की टेबल्स होंगे वो सारे इसी PHP MyAdmin में होंगे। अच्छा, हमने पहला सिनेरियो ये था कि अगर आपको लोकल होस्ट में डेवलपमेंट में को मिलता है और आपने उसको लाइव सर्वर में डिप्लॉय करना है, और दूसरा सिनेरियो ये है कि आपको डायरेक्ट होस्टिंग मिल जाती है और आपने यहीं पर ही लाइव डेवलपमेंट की है, तो उसमें तो लोकल होस्ट का कोई काम नहीं है। अब जो हमने जो ये वाला लोकल होस्ट में इंस्टॉल किया है इसको डिप्लॉय करना मैं एंड में सिखाऊंगा क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा। हम डायरेक्ट अभी जाते हैं कि अगर आपको दूसरा सिनेरियो डिस्कस करते हैं कि अगर आपको डायरेक्ट सी पैनल मिला है तो आपने यहाँ पर वर्डप्रेस इंस्टॉल करके लाइव डेवलपमेंट कैसे करनी है। तो अगर आप सी पैनल अगर आपने ओपन कर लिया तो आपको यहाँ पर एक नीचे ये वाला मिलेगा सेक्शन स्पेक्टाकुलर ऐप इंस्टॉलर, आपने ये ओपन करना है। यहाँ पर आप किसी भी फ्रेमवर्क में अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। हम अब इंस्टॉल करेंगे वर्डप्रेस। अच्छा, यहाँ पर आएगा सबसे पहले आपने सेटिंग करनी है इनिशियल कि आपके वर्डप्रेस का जो वर्जन आप यूज़ कर रहे हैं, हम लेटेस्ट वर्जन यूज़ करेंगे 5.7.1। अभी हमारे पास इसमें डोमेन एक ही है, अगर आपकी मल्टीपल डोमेन्स होंगी तो आपको यहाँ पर मल्टीपल डोमेन नज़र आएंगी, आप जो सेलेक्ट करेंगे वर्डप्रेस उसी में इंस्टॉल होगा। तो अभी हमने यही मैंने वाली ऐड किया, आपने जो ऐड किया आपको यहीं पर ही वो डोमेन नज़र आ रही होगी, आपने सेलेक्ट करनी है। जिस तरह हमने लोकल होस्ट में सेटिंग कर रहे थे और इनिशियल डिटेल्स आई थी लॉगिन डिटेल्स और साइट का नाम, इसी तरह यहाँ पर भी है, आपने साइट का नाम देना है पहले। और लॉगिन क्रेडेंशियल्स दे दें, पासवर्ड आपने स्ट्रॉन्ग रखना है। अच्छा, आपने एक बात याद रखनी है कि वर्डप्रेस का एक डिसएडवांटेज ये है कि ये आसानी से मतलब जितनी भी वेबसाइट्स होती हैं सबसे आसानी से ये वर्डप्रेस वाली हैक हो जाती है, तो कम से कम आपने अपना यूज़र नेम और पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रखना है। फ़िलहाल के लिए मैं एडमिन रख रहा हूँ, लेकिन आपने यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों स्ट्रॉन्ग रखना है। अच्छा, अगर आपका ये इंस्टॉल हो गया तो जिस तरह अब यहाँ पर पहले यहाँ पर इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। सही। अच्छा, जो ऊपर दो लिंक है, अगर आप पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो WP लॉगिन उसकी एक्सटेंशन होगी जो आपकी पहली डोमेन नेम है, और उसके साथ एक्सटेंशन WP लॉगिन, और जो डैशबोर्ड है उसकी एक्सटेंशन है /WP admin। अच्छा, इनिशियल इंटरफेस ऐसे होगा। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारी वेबसाइट कैसे दिख रही है स्टार्ट में। अच्छा, जब वर्डप्रेस इंस्टॉल करेंगे तो आपको सबसे पहले डिफॉल्ट थीम मिलेगी एक्टिव,
जब आप इंस्टॉल करते हैं चेंज होती रहती है, लेकिन फिलहाल आई गेस ये 2021 है डिफॉल्ट थीम। ये हम चेंज करेंगे सारी थीम और ये मैं एक एक करके डिस्कस करता हूँ। यहाँ पर हम देखते हैं, हमने लोकल सर्वर में इंस्टॉलेशन कर ली, हमने डिप्लॉय भी नहीं किया, लेकिन हम अभी लाइव सर्वर में डेवलपमेंट करेंगे सी पैनल में। अच्छा, अब सबसे पहले डिस्कस करते हैं थीम्स और प्लगइन्स क्या होते हैं। अब जाहिर है आप जब वेबसाइट बना रहे हैं तो उसके लिए वर्डप्रेस में एक थीम यूज़ होती है। अब थीम का मकसद क्या है कि वो आपको बेसिक यूआई प्रोवाइड करेगी आपकी वेबसाइट की। फॉर एग्जांपल ये थीम है, इस थीम का कुछ भी नहीं है, हेडर ये है, ये जो ब्लॉग पोस्ट है डिफ़ॉल्ट उसका यूआई इस तरह दिख रहा है और फुटर फुटर इस तरह है। यानी कि जो आपकी थीम होती है वर्डप्रेस में वो आपको यूआई प्रोवाइड करेगी कि आपका हेडर कैसे होगा, आपका फुटर कैसे होगा, जो आपका डायनामिक कंटेंट है। डायनामिक कंटेंट फॉर एग्जांपल ब्लॉग पोस्ट है, ब्लॉग पोस्ट का आर्काइव पेज है, और आपका जो वू कॉमर्स में प्रोडक्ट का पेज है, शॉप का पेज है, तो उसका यूआई कैसे होगा। तो आपने थीम सेलेक्ट करनी होती है, चूज़ करनी होती है, क्योंकि वो डिपेंड करती है आपकी सारी वेबसाइट का यूआई उस थीम पर डिपेंड करता है। अच्छा, और जो प्लगइन्स हैं, प्लगइन्स क्या करते हैं, आपकी वेबसाइट में एक फंक्शनैलिटी ऐड करते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल वू कॉमर्स एक प्लगइन है, वू कॉमर्स क्या फंक्शनैलिटी ऐड करता है आपकी वू कॉमर्स में, वेबसाइट में ई कॉमर्स की फंक्शनैलिटी ऐड करता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अच्छा, अब थीम जो है, थीम के तीन ऑप्शंस हैं कि आप या तो फ्री थीम्स यूज़ करें, ये वर्डप्रेस जैसा ओपन सोर्स है, इसी तरह थीम्स भी काफ़ी सारी हैं, डेवलपर्स ने कोड की हुई हैं और ओपन सोर्स आपके लिए अवेलेबल हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। या तो आप प्रीमियम थीम्स है बाय करें, और चाइल्ड थीम का कॉन्सेप्ट मैं आपको एंड में बताऊँगा उसके बाद। या तो आपको डेवलपमेंट आती है PHP में तो आप ख़ुद भी कोड कर सकते हैं PHP। अच्छा, एक मोटिवेशन ये भी है कि अगर आपको डेवलपमेंट आती है, आप अच्छी कोडिंग कर सकते हैं, तो आप प्रीमियम थीम्स को आप, यानी कि आप अपनी थीम बना के उसको, थीम फॉरेस्ट एक मार्केट है, वहाँ पर अपनी डायरेक्टरी में लिस्ट कर सकते हैं। एक एक प्रीमियम थीम ऑलमोस्ट $50 की मिलती है, और अगर टॉप थीम अगर देखी जाए थीम फॉरेस्ट पे, तो फिलहाल आई गेस पोर्टो है जिसकी 50,000 सेल्स हैं, और एक थीम वो लोग सेल करते हैं $70 की। तो आई गेस मेरा ख्याल है ये $3.5 million बनते हैं। यानी कि अगर आपकी कोडिंग अच्छी है तो आप अगर ख़ुद कोड कर सकते हैं तो आप एक प्रीमियम थीम बना के, लेकिन आपको देखना होगा कि फ्री थीम प्रीमियम थीम में क्या फ़र्क है, कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटीज़ होती हैं, फ्लेक्सिबिलिटीज़ होती हैं प्रीमियम थीम में। अच्छा, अब सबसे पहले फ्री थीम्स में भी इसका मकसद ये नहीं कि आप फ्री थीम में कोई अच्छी वेबसाइट नहीं बना सकते। आप फ्री थीम्स को भी यूज़ करके एक अच्छी वेबसाइट बना सकते हैं क्लाइंट के लिए। अभी तक मैंने जितनी भी वेबसाइट बनाई है उसमें 60% फ्री थीम्स यूज़ करके ही बनाई है। थीम इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले मैं डैशबोर्ड को डिस्कस कर देता हूँ। यहाँ पर होम है, आपकी जितनी भी ब्लॉग पोस्ट होंगी वो इस पोस्ट टाइप में होंगी, ऑल पोस्ट में। अगर आपने ऐड करनी है तो यहाँ पर करेंगे, वो मैं अभी करके बताऊँगा। कैटेगरीज क्या होती हैं वो मैं बताता हूँ। अच्छा, मीडिया क्या होगा, यानी कि आपकी वेबसाइट में जितनी भी इमेजेस होंगी या वीडियोज़ यूज़ करेंगे या डॉक्यूमेंट्स यूज़ करेंगे वो इस मीडिया डायरेक्टरी में होगा। पेजेस, आप जो वेबसाइट बनाते हैं उसमें मल्टीपल पेजेस होते हैं, फॉर एग्जांपल होम पेज होगा, ब्लॉग पेज होगा, अकाउंट का पेज होगा, वो सारे इसी में होंगे, इस सेक्शन में होंगे। आपकी वेबसाइट में जितने भी कमेंट्स आएंगे वो इसमें होंगे। थीम की सेटिंग जितनी भी हैं वो सारी इस सेक्शन में करेंगे। थीम की इंस्टॉलेशन इस थीम्स में करेंगे, थीम की कस्टमाइजेशन इसमें करेंगे, और विजिट्स का क्या मकसद है वो मैं समझाता हूँ। मेन्यूज़, यानी कि जो आपके वेबसाइट के हेडर में मेन्यूज़ होते हैं वो यहाँ पर आप चेंजेस करेंगे। और थीम एडिटर, यानी कि जो आप थीम इंस्टॉल करेंगे उसकी फाइल्स जो है इस थीम एडिटर में होते हैं। यानी कि आपने थीम चेंज करनी है कोई, तो यानी कि थीम की कोडिंग चेंज करनी है, आप अपनी कस्टम चेंजेस करनी है, तो आप इस एडिटर में जाके कर सकते हैं, अगर आपके पास फाइल मैनेजर का एक्सेस नहीं है। और जो प्लगइन्स है उसकी इंस्टॉलेशन हम यहाँ पर करेंगे। आप जिस तरह थीम का एडिटर है, थीम की फाइल्स यहाँ पर होती हैं, इस तरह हर प्लगइन की भी फाइल्स इस थीम एडिटर से, प्लगइन एडिटर से आप चेंज कर सकते हैं। अच्छा, यूज़र्स, वर्डप्रेस में मल्टीपल यूज़र्स होते हैं। अब जिस तरह आपको, हमने जो इंस्टॉल किया हमारे पास एडमिनिस्ट्रेशन के एक्सेस हैं। फॉर एग्जांपल आप काम कर, यानी कि आप एज अ ब्लॉगर काम करते हैं वर्डप्रेस में, आप किसी कंपनी में काम करें, आप ब्लॉगर हैं, तो आपको शायद हो सकता है कि यहाँ पर एज अ आर्टिकल राइटर एक्सेस मिले, यानी कि इसमें आप डिफरेंट एक्सेस दे सकते हैं। और टूल्स, इसकी सेटिंग्स में बताऊँगा कि इस टूल्स में हमारे पास मल्टीपल क्या सेटिंग्स हैं, और यहाँ पर भी हम कुछ सेटिंग्स करेंगे स्टार्ट में जनरल राइटिंग रीडिंग में। लेकिन सबसे पहले हम क्या करते हैं, थीम इंस्टॉल कर लेते हैं। अगर कोई क्वेश्चन है तो प्लीज पूछें।
थीम इंस्टॉल करने के लिए ये डिफॉल्ट थीम है 2021। अगर आपने थीम ऐड करनी है, सबसे पहले ऐड न्यू पे करें। अच्छा, अब फ्री थीम्स हैं, उनमें से आपने अब आपने खुद ही चेक करना है कि आपकी जो रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, आपके आपको कौन सी थीम पसंद है। लेकिन जो टॉप की थीम्स हैं फ्री, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली और अच्छी थीम्स हैं फ्री, उनमें एक ओशन WP आती है, और एक आस्ट्रा आती है, और एक जेंडर ट्रेस आती है। लेकिन आज हम यूज़ करेंगे, हम ओशन WP यूज़ करेंगे। तो आपने यहाँ सर्च में लिखना है ओशन WP, इसको इंस्टॉल कर लें। अच्छा, इस थीम को आप मल्टीपल पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई ई कॉमर्स की वेबसाइट बना रहे हैं, उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई बिजनेस वेबसाइट बना रहे हैं, आप उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें डिफरेंट मल्टीपर्पज़ वेबसाइट थीम है ये। एक्टिवेट करें। अच्छा, अब पहले हमारा कुछ UI इस तरह था वेबसाइट का, अब रिफ्रेश करते हैं। अब कुछ इस तरह का UI होगा, यानी कि अब सबसे पहले हमारे पास स्टार्ट में क्या होगा, हेडर में कुछ नहीं है। जो हमने साइट का टाइटल दिया था वो है, एक साइड बार है, और एक डिफ़ॉल्ट पोस्ट आ रही है, और ये नीचे एंड में फुटर है। हम सारी चीज़ें कस्टमाइजेशन देखेंगे कि एक एक चीज़ को कस्टमाइज़ कैसे करना है, और उसमें भी जो प्रॉब्लम्स आएंगी आगे, आपको उसको कैसे टैकल करना है, सारा कुछ मैं बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि अगर आपने ब्लॉग पोस्ट बनानी है, सबसे पहले हम यहाँ पर अगर आपने कोई ब्लॉग पोस्ट बनानी है स्टार्ट में, यानी कि आपके पास जो डिफ़ॉल्ट है ये कहाँ पर है, ये जो हेलो वर्ल्ड आ रही है, ये इस सेक्शन में होगी। डिफ़ॉल्ट हमारे पास हेलो वर्ल्ड एक पोस्ट है। अगर आपने कोई न्यू पोस्ट बनानी है तो अच्छा, ये डिस्कस करने का मकसद है, हमने जो ये वेबसाइट जो आज हमने बनानी है, उसमें हम यहाँ पर एक सेक्शन में हमारे पास ये लेटेस्ट ब्लॉग्स भी हैं। तो ये सारे जो हैं ये किस तरह बनेंगे, ये मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, अगर आप एज अ ब्लॉगर वर्डप्रेस में काम करें, तो आपका सारा कुछ थीम की कस्टमाइजेशन के पास आपका सारा काम इधर ही होगा। आपने ब्लॉग्स बनानी होंगी, कैटेगरीज, और ये सारा कुछ मैनेजमेंट जितनी भी होगी वो सारी इसी में होगी। अगर आपने कोई न्यू ब्लॉग पोस्ट बनानी है तो सबसे पहले ऐड न्यू पे करेंगे। अच्छा, अब पोस्ट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले अब आपके पास पोस्ट का एक टाइटल होता है, और जो पोस्ट की डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पर है। यहाँ पर आप पोस्ट की डिस्क्रिप्शन देंगे। टाइटल फॉर एग्जांपल हम दे देते हैं, कुछ भी दे देते हैं, डिस्क्रिप्शन दे दें कोई भी, फॉर एग्जांपल। अच्छा, ये पोस्ट क्रिएट करने से पहले सबसे पहले मैं एक और चीज़ डिस्कस कर दूं कि पोस्ट के सेक्शन में आपको ये कैटेगरीज का सेक्शन भी मिलेगा। इसका क्या मकसद है, फॉर एग्जांपल आप ब्लॉग्स लिख रहे हैं और आपकी, लेकिन उसमें डिफरेंट टॉपिक्स पे लिख रहे हैं। फॉर एग्जांपल आपकी मेन टॉपिक है टेक्नोलॉजी, लेकिन उसके नीचे आप लिख रहे हैं मशीन लर्निंग पर लिख रहे हैं, डिफरेंट टेक्नोलॉजीज पर लिख रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, मेन कैटेगरी बना सकते हैं अपनी।
आप मेन कैटेगरी बना सकते हैं अपनी टेक्नोलॉजी, और उसके बाद फिर आप अपने नीचे सब कैटेगरीज दे सकते हैं. फॉर एग्जांपल मशीन लर्निंग या जो भी है, या जिस टॉपिक में भी आप लिख सकते हैं, लिख रहे हैं. तो ये कैटेगरीज का मकसद ये है कि आप अपने ब्लॉग्स को कैटेगराइज कर सकते हैं. यहाँ पर डिफ़ॉल्ट आपके पास जो कैटेगरी वही आई एन कैटेगराइज, लेकिन अगर आपने डिफ़ॉल्ट चेंज करनी हो, इसको डिलीट करनी है, तो ये वो सेटिंग सेक्शन में होगी, मैं आपको बताता हूँ. लेकिन सबसे पहले आप फॉर कोई भी कैटेगरी का नाम दे दें. अच्छा, अगर आप कोई सब कैटेगरी बना रहे होंगे, फॉर एग्जांपल ये पेरेंट कैटेगरी है, आप यहाँ पर ऐड न्यू करेंगे. और अगर आपने इसके नीचे सब कैटेगरी बनानी है, तो आप यहाँ पर अपना पेरेंट सेलेक्ट करेंगे, न्यू कैटेगरी, तो इसके नीचे एक सब कैटेगरी बन जाएगी. तो इस तरीके से आपने कैटेगरी बनानी है. नीचे टैग्स, अब टैग्स का मकसद ये कि ये भी आप इसी एक तरीके से माइक्रो कैटेगराइज करती है आपके सारे ब्लॉग पोस्ट को, और SEO में हेल्प देती है, लेकिन इसका कोई ज़्यादा इतना मेजर मकसद नहीं है. तो आप यहाँ पर अपनी सबसे पहले कैटेगरी बनाएंगे, उसके बाद फिर आपने यहाँ पर क्या करना है, ब्लॉग पेज बनाना है, ताकि आप उसको किसी कैटेगरी में डाल सकें. अब ये अगर आपने जितनी भी इसकी सेटिंग है ब्लॉग्स की, वो यहाँ पर करनी है इस साइड बार में. फॉर एग्जांपल पहले यहाँ पर कोई कैटेगरीज नहीं थी, लेकिन हमने जैसे यहाँ पर ऐड किए हैं, तो अभी यहाँ पर कैटेगरीज भी शो हो रही हैं. और जो टैग्स हैं, इस ब्लॉग की फीचर्ड इमेज क्या होगी, और जो ये कॉन्टेंट है, इसकी सेटिंग किसको बोल्ड करना है, सेंटर अलाइनमेंट, ये सारी इसी इंटरफेस में होंगी. हम ज़्यादा डिटेल में इसमें नहीं जाएंगे. हम यहाँ पर इसकी कोई एक फीचर्ड इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं. अच्छा, एक फीचर्ड इमेज कहाँ पर होगी, जब भी आप कोई ब्लॉग बनाते हैं, तो ये स्टार्ट में जो आपको नज़र आती है ब्लॉग पोस्ट, जिस तरह ये ब्लॉग पोस्ट मैंने ओपन की है, स्टार्ट में जो इसमें टॉप पे इमेज होती है, ये फीचर्ड इमेज होती है. तो आपने फीचर्ड इमेज यहाँ जो देंगे, वो वहाँ पर डिस्प्ले होगी. आपने यहाँ पर फीचर्ड इमेज सेलेक्ट की, और उसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट कर दी. फॉर एग्ज़ाम्पल मैं न्यू कैटेगरी सेलेक्ट करता हूँ, पब्लिश कर दिया. आपका इनिशियल जो इंटरफेस होगा, वो ये होगा. स्टार्ट में जो हमने जो फीचर्ड इमेज दी, उसके बाद टाइटल, डिस्क्रिप्शन, और ये कमेंट सेक्शन. अच्छा, अब हमने चूंकि इसमें काफ़ी सारी जो हमने ये वाला इंटरफेस बनाना है अपनी आज की वेबसाइट में, तो इसमें काफ़ी सारी वो हैं, पोस्ट हैं. तो स्टार्ट के लिए मैं क्या कर देता हूँ, उसको कुछ इम्पोर्ट कर लेता हूँ, ब्लॉग पोस्ट. अब सारी बनाने में टाइम लग जाएगा, तो मैंने जो अपनी जो ड्राइव में आप लोग को लिंक दी है एसेट्स की, उसमें आप लोग को मिल जाएगा. जब मैं अभी ब्लॉग पोस्ट इंपोर्ट करूँगा डमी, वो आपको यहाँ मिलेगा, द यूनिट टेस्ट डेटा डॉट वर्डप्रेस. हम इससे, इस एक्सटेंशन से, इस फाइल से, एग्जाम्पल की फाइल से कुछ ब्लॉग पोस्ट इंपोर्ट करेंगे स्टार्टिंग के लिए. उसके लिए इम्पोर्ट करने के लिए आपने कहाँ जाना है, अब ब्लॉग पोस्ट इम्पोर्ट करने के लिए आपने जाना है टूल्स, टूल्स में जाके इम्पोर्ट. यहाँ पर नीचे जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर वर्डप्रेस मिलेगा आपको, यहाँ इंस्टॉल करना है. और रन इंपोर्टर, यहाँ से वो चूज फाइल कर लें, एसेट्स, द यूनिट टेस्ट डेटा, ये वाली फाइल. अच्छा, इसकी इसका कोई ज़्यादा मकसद नहीं है. स्टार्ट में जो हम जो इंपोर्ट कर रहे हैं सारी ब्लॉग पोस्ट, उसका राइटर असाइन कर रहे हैं यहाँ पर, जो एडमिन है मैं यही असाइन कर रहा हूँ. और यहाँ पर ये ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लें, डाउनलोड एंड इंपोर्ट फाइल अटैचमेंट, यानी कि जो हमारे पास एग्जाम्पल फाइल है, उसमें कुछ इमेजेस की लिंक्स भी होंगी, तो साथ में वो भी आपकी मीडिया लाइब्रेरी में डाउनलोड कर लेगा. तो आपने ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है.
quick questions, please. Hassan, we have a question that how can we create the file that you imported in our computer? वो create नहीं की हुई जो आप WordPress की original जो website है वहाँ पर आपको वहाँ पर dummy content मिल जाएगा वो create नहीं की हुई वो असल में example file है वो test data के लिए नहीं कि आप जब theme development करते हैं उसके लिए यानी कि testing के लिए करते हैं उसके लिए start में आपने खुद से create नहीं करनी अभी ये XML फाइल है अगर आपको पता हो तो इसका एक प्रॉपर फॉर्मेट है XML का अपना अगर आप वो अगर आपको XML आती है तब आप ये क्रिएट कर सकते हैं लेकिन ये फाइल आपको वर्डप्रेस की ओरिजिनल फाइल उसमें मिलेगी वेबसाइट में मिलेगी अच्छा ये सारे इंपोर्ट हो गई हैं अगर आप अभी अब पोस्ट में जाएंगे तो ये जितने भी हमने डमी पोस्ट किए हैं वो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगी अगर अभी हम अपनी वेबसाइट पर जाएं ये रिफ्रेश करें तो आपको जो पेज है उसमें सारी नज़र आ जाएंगी जितनी भी पोस्ट हैं अच्छा अब मैं यहाँ से शिफ्ट करूँगा एक दूसरी डोमेन में अब इसका मकसद ये क्योंकि अभी हमने इसमें कुछ कुछ पोस्ट में इमेजेस नहीं है एक में इमेज है और बाकी में फीचर्ड इमेजेस नहीं है किसी में होगी नीचे एक हाथ में है मैंने एक अलग से एक डोमेन सेट की है उसमें और कुछ फ़र्क नहीं है लेकिन लेट मी शो यू
अच्छा, मैं इस डोमेन में शिफ्ट होने लगा हूँ. मैंने इसमें क्या किया है, कुछ जो पोस्ट हैं डिफ़ॉल्ट उनमें इमेजेस सेट कर दी हैं ताकि आगे इसमें टाइम ना लगे. इसमें इमेजेस सेट करने में थोड़ा टाइम लग जाएगा. आप अगर आप इसी के साथ कंटिन्यू कर लें, यानी कि जो ये वाली हैं जिनमें इमेजेस नहीं हैं वो डिलीट कर दें, और जिनमें इमेजेस हैं एक दो वो रहने दें, या फिर बेशक आप सिर्फ डेटा इंपोर्ट ही ना करें, सिर्फ एक ही जो हमने अभी क्रिएट की एक हाथ क्रिएट कर लें, ताकि जो हम ये इंटरफेस क्रिएट करेंगे फ्रंट पेज पे तो आपको वो विजिबल हो कि किस तरह से डिस्प्ले होगा. क्योंकि अगर यहाँ पर पोस्ट आपने क्रिएट नहीं की होंगी, इमेजेस नहीं होंगी, तो ये इस तरह से डिस्प्ले नहीं होगा. या तो आप एक हाथ ही ब्लॉग पोस्ट क्रिएट कर दें कि आपको ये फ्रंट पेज पे इंटरफेस शो हो जब हम ये पेज डेवलप करेंगे. अब मैं इस डोमेन पे आ गया हूँ. अच्छा, अब तो ये हमारे पास ये डिफ़ॉल्ट पेज है वर्डप्रेस का, यानी कि हमारे पास सारी जितनी भी ब्लॉग पोस्ट हैं ये यहाँ पर डिस्प्ले हो रही हैं. लेकिन हमने इस तरह नहीं करना. देखें, हमारे पास जो वेबसाइट होगी तो उसमें एक होम पेज होगा, और जो ब्लॉग पेज है, जिस तरह फॉर एग्जांपल हमने ये वेबसाइट बनाई है, इसमें ब्लॉग का अलग पेज है और होम पेज अलग है. लेकिन अभी जो ये डिफ़ॉल्ट है वो सारा इसी मेन पेज पर ही शो हो रहे हैं. जितनी भी ब्लॉग पोस्ट हमने बनाई हैं वो सारी इसी मेन पेज पर ही शो हो रही हैं. तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, दो पेजेस बना देते हैं. एक होम पेज बना लेते हैं अपनी वेबसाइट का, और एक ब्लॉग पेज बना देते हैं, और अपनी जितनी भी ब्लॉग्स हैं उसको सिर्फ ब्लॉग पेज पे डिस्प्ले करेंगे, और होम पेज स्टार्ट में ब्लैंक होगा, और फिर उसको हम डेवलप करेंगे. जो हमने कंटेंट डमी इंपोर्ट किया होगा उसमें कुछ पेजेस भी इंपोर्ट हो गए होंगे, आप ये सारे डिलीट कर दें. सबसे पहले हम दो पेजेस बना लेते हैं, एक होम पेज बना लेते हैं और एक ब्लॉग पेज बना देते हैं. लेकिन इससे पहले अभी इसमें पेज क्रिएट करते वक्त हमें कुछ सेटिंग्स करनी होगी. इससे पहले हम कुछ प्लगइन्स इंस्टॉल कर लेते हैं और प्लगइन्स को डिस्कस कर लेते हैं कि प्लगइन्स का क्या. प्लगइन्स मैंने आपको पहले ही बताया कि ये हमारी वेबसाइट में फंक्शनैलिटी को एक्सटेंड करेगा. यानी कि अगर हम वो कॉमर्स इंस्टॉल करते हैं, हम पेज बिल्डर इंस्टॉल करते हैं, हमें फंक्शनलिटी ऐड करेगा कि हमें फ्लेक्सिबिलिटी देगा कि हम पेजेस डिज़ाइन कर सकते हैं, यानी कि हम डिफरेंट फंक्शनलिटीज ऐड कर सकते हैं अपनी वेबसाइट में. अभी हम स्टार्ट में कुछ प्लगइन्स इंस्टॉल करेंगे, और जितने भी प्लगइन्स आज हम यूज़ करेंगे वो मैंने इसी फोल्डर में आपको दिया है. हम यही वाले जो प्लगइन्स मैंने यहाँ पर दिए हम इसी को यूज़ करेंगे आज. और प्लगइन्स जो हैं, प्लगइन्स जिस तरह थीम्स होती हैं प्रीमियम और फ्री, इसी तरह प्लगइन्स भी होते हैं, फ्री भी होते हैं, प्रीमियम भी होते हैं. कुछ प्लगइन्स ऐसे होते हैं जिनका फ्री वर्जन होता है और एक प्रो वर्जन होता है. प्रो वर्जन में कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटीज़ होती हैं जो फ्री में नहीं होती, और कुछ प्लगइन्स टोटली यानी कि आपको परचेज करने पड़ते हैं, उसका फ्री वर्जन होता ही नहीं, प्रीमियम होता है. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप फ्री प्लगइन से कुछ अच्छी वेबसाइट नहीं बना सकते. हम फ्री से ही आज बनाएंगे, और एंड पे इस सेक्शन के एंड पे मेरे पास कुछ प्रीमियम प्लगइन्स हैं पैक है, वो मैं आपको दूंगा. क्योंकि कुछ ऐसी सिचुएशंस होती हैं, यानी कि कुछ ऐसे कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स होते हैं, रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो आपके फ्री से यूज़ नहीं होती, फ्री से आपकी फुलफिल नहीं हो रही होती, तो कुछ हमें प्रीमियम प्लगइन्स चाहिए होते हैं. और जो आज तक मैंने यूज़ किया है उन सारा का मैंने एक पैक बनाया हुआ, उस सेक्शन के एंड में मैं आपको एक ड्राइव लिंक सेंड करूँगा, उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं. अच्छा, सबसे पहले हम प्लगइन इंस्टॉल कर लेते हैं. जो हम फ्री वाले प्लगइन इंस्टॉल करेंगे वो सारे मैंने यहाँ पर मेंशन किए हैं. आप इंस्टॉल करने के लिए हम यहाँ पर जाएंगे प्लगइन्स के सेक्शन में, ऐड न्यू. यहाँ पर सबसे पहले हम इंस्टॉल करते हैं एलिमेंटर. अच्छा, एलिमेंटर क्या है यहीं पर उससे भी डिस्कस कर लेते हैं. एलिमेंटर क्या, एक पेज बिल्डर है. फॉर एग्जांपल हमारी वेबसाइट में डिफरेंट पेजेस होते हैं. हम पेजेस अगर हमें डिज़ाइन करना है तो उसके लिए हमारे पास डिफरेंट पेज बिल्डर्स होते हैं. एक हमारे पास मेन जो डिफ़ॉल्ट होता है वर्डप्रेस में वो गुटेनबर्ग होता है, और हम डिफरेंट यूज़ कर सकते हैं. एलिमेंटर भी यूज़ कर सकते हैं, बिजी भी यूज़ कर सकते हैं, विजुअल कंपोजर भी यूज़ कर सकते हैं. अच्छा, पेज बिल्डर और थीम बिल्डर में क्या फ़र्क है? अगर देखें, अगर हमने अभी जो बना रहे हैं, हमने पहले से एक डिफ़ॉल्ट थीम, एक थीम इंस्टॉल की है. हम उसका हेडर, फुटर और जो उसका डायनामिक कंटेंट डिस्प्ले करने वाला पेजेस है वो हम थीम का यूज़ करेंगे, और बाकी जो पेजेस का डिज़ाइन है वो हम एलिमेंटर को यूज़ करके करेंगे.
तो अगर आपने अगर हम यानी कि ये तो हम पेज बिल्डर हो गए जो एलिमेंटर यूज़ करके, लेकिन अगर आप कुछ बिल्डर्स ऐसे हैं फॉर एग्जांपल एलिमेंटर का प्रो वर्जन ही है, अगर आप चाहते हैं कि आपका जो हैडर है ये भी आपका खुद का बनाया हुआ हो, आपका फुटर भी खुद का बनाया हुआ हो, आपका जो ये यानी कि जो शॉप का पेज होता है या आर्काइव पेजेस होते हैं वो भी आपके खुद बनाए हुए हों, तो वो यानी कि जो थीम प्रोवाइड करती है, अगर आप वो खुद बनाना चाहते हैं वो आपको थीम बिल्डर यूज़ करना होगा, वो पेज बिल्डर से नहीं होगा। जो एलिमेंटर का फ्री वर्जन है वो आपको पेजेस तो डिज़ाइन करने के लिए दे देता है, लेकिन अगर आपने थीम बिल्ड करनी है पूरी खुद ही, उसके लिए आपको उसका प्रो वर्जन लेना पड़ता है। ये फ़र्क हो गया थीम बिल्डर पेज बिल्डर में। अच्छा, अगर आपने पेज डिज़ाइन करना है उसके लिए आप डिफरेंट पेज बिल्डर यूज़ कर सकते हैं, ब्रिजी भी यूज़ कर सकते हैं, विजुअल कंपोजर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एलिमेंटर ज़्यादा ईजी टू यूज़ है, फ्लैक्सीबल है, मेच्योर है, और यानी कि इसके विजिट्स आपको बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं। एलिमेंटर के कुछ डिफ़ॉल्ट विजिट्स होंगे, यानी कि अगर हम इसको वेबसाइट को डेवलप करेंगे तो देखेंगे कुछ डिफ़ॉल्ट विजिट्स होते हैं, लेकिन उससे हमारी रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं होती। कुछ कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन होते हैं वो रिक्वायरमेंट नहीं करते, लेकिन उसके जो प्लगइन्स कुछ ऐसे एक्सटेंशंस मिल जाती हैं वो इंस्टॉल करके हमारे पास वो विजिट्स मिल जाते हैं, एलिमेंटर में आ जाते हैं, वो बाकी पेज बिल्डर में नहीं हो सकते। लेकिन ये है कि अगर आपने एक एलिमेंटर पेज बिल्डर यूज़ करना सीख लिया तो आप ब्रिजी और विजुअल कंपोजर बाकी जितने भी हैं वो आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और एक अच्छी बात यह कि एलिमेंटर से आप कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन भी डिज़ाइन जो आपको मिला होगा, अगर कोई आपको डिज़ाइन मिलता है, आपको एक डिज़ाइन भी मिल सकता है कि आपको कोई एक PhD मिल जाएगा, हो सकता है आपको प्रोजेक्ट में वो मिले और आपको वो कन्वर्ट करना वेबसाइट में, आप एलिमेंटर से कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन भी बना सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ कि आप क्या अचीव कर सकते हैं एलिमेंटर से। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको कोई प्रोजेक्ट मिलता है और आपको कुछ इस तरह का डिज़ाइन बनाना है, तो ये जो बाकी जितने बिल्डर हैं उनसे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, लेकिन एलिमेंटर से आप आसानी से बना सकते हैं इस तरह का डिज़ाइन। आई डोंट थिंक सो कि इससे कोई कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन होगा आपको वेबसाइट का मिलने का मिल सकता है। अगर आपने एलिमेंटर अच्छा सीख लिया तो ये आराम से आप ये वाला डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन जो बाकी पेज बिल्डर्स हैं उनमें थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा। अच्छा, अब हम प्लगइन इंस्टॉल कर लेते हैं। आपने प्लगइन इंस्टॉल करना है, जो हमने फाइल्स दी हैं, ये जो मैंने फाइल्स दी हैं ये मैंने इनकी मेन, अगर आप इनकी जो मेन वो होती हैं वेबसाइट्स होती हैं वहाँ से डाउनलोड किए हैं, आप वहाँ से जो फाइल्स मैंने दी हुई हैं जिप फाइल दी हुई हैं आप वहाँ से भी अपलोड करके प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ डायरेक्टली से भी इंस्टॉल कर सकते हैं और यहाँ अपलोड करके भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर एलिमेंटर करेंगे तो एलिमेंटर से रिलेटेड सारे जो प्लगइन्स हैं कीवर्ड से रिलेटेड वो यहाँ पर मिल जाएंगे। आज हम यूज़ करेंगे एलिमेंटर वेबसाइट बिल्डर, एसेंशियल एडॉन्स, एलिमेंटर हेडर और ये चार, ये और एक ये वाला वूल एंटर। हर एक ही प्लगइन का मैं पर्पस बता देता हूँ। जो एलिमेंटर वेबसाइट बिल्डर है इसे तो मेन हम पेज डिज़ाइन करेंगे। एसेंशियल एडॉन्स है ये जो ये वाले दो प्लगइन्स हैं ये दोनों इसकी एक्सटेंशन में एडिशन करेंगे, यानी कि जो एलिमेंटर के पेज बिल्डर होता है इसमें डिफ़ॉल्ट विजिट्स होते हैं, ये इसमें विजिट्स ऐड कर देंगे, यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें आई गेस 20-30 विजिट्स होते हैं, तो ये यानी कि अगर आपके पास कोई कम्प्लेक्स डिज़ाइन होगा तो आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे। इसका मैं मकसद बता देता हूँ, इसका मैं आपको आगे जाके बताऊँगा। वूल एंटर जो हमने अपने जो मेन फ्रंट होम पेज है इसमें जो आपका प्रोडक्ट्स नज़र आ रहे होंगे, प्रोडक्ट्स जो नज़र आ रहे हैं ये वूल एंटर का जो हमने ये प्लगइन है ये यूज़ करके बनाएंगे। यानी कि ये भी इसका मकसद भी यही है कि जो एलिमेंटर है उसमें कुछ विजिट्स ऐड करना, तो ये प्रोडक्ट वाला विजिट हम इसी प्लगइन से ही हमें मिलेगा। अब हमने इन सारों को एक साथ ही एक्टिवेट करेंगे, लेकिन एक और प्लगइन हमने इंस्टॉल करना है, ये जो थीम है ये पर ये आपको नोटिस भी दे रहा होगा, दिस थीम रिकमेंड्स द फॉलोइंग प्लगइन ओशन एक्स्ट्रा। आप ये ओशन एक्स्ट्रा भी डाउनलोड करते हैं, उसका मकसद मैं बताऊँगा कि क्यों इसका पर्पस क्या है ओशन एक्स्ट्रा का। अच्छा, ये वाला जो प्लगइन है ये सिर्फ इसी थीम के साथ कंपेटेबल है, ये हर थीम के साथ नहीं चलेगा, तो आपने अगर आप ओशन WP यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आप ये आराम से इंस्टॉल कर सकते हैं। अच्छा, हमने एक्टिवेट अभी कोई नहीं किया, हमने सिर्फ प्लगइन्स इंस्टॉल किए हैं सारे, अब एक साथ हम एक्टिवेट करेंगे। यहाँ पर इंस्टॉल प्लगइन्स में आए और जितने भी प्लगइन्स हमने इंस्टॉल किए हैं, एलिमेंटर इंस्टॉल किया है, एसेंशियल एडवांस किया है और ओशन एक्स्ट्रा की है, प्रीमियम एडॉन्स की और वूल एंटर की है, ये सारे आप एक्टिवेट कर लें एक साथ।
Any questions, please? ये इनिशियल सेटिंग का, इसको आप नेक्स्ट करते रहें, अगर आपको ये डिस्प्ले हो रहा है तो आप नेक्स्ट करते रहें. अभी अगर हम प्लगइन्स के सेक्शन में हैं तो ये सारे प्लगइन्स इंस्टॉल हो गए होंगे. इसको ऊपर से स्किप कर दें. अच्छा, अब प्लगइन्स हमने इंस्टॉल कर लिए हैं, हम सिर्फ यही प्लगइन्स यूज़ करेंगे. अगर कोई आगे होगा तो मैं आपको बता देता हूँ, बता दूंगा. पेजेस हम क्रिएट कर लेते हैं अब. लेट मी क्लोज दिस. अच्छा, सबसे पहले हम होम पेज क्रिएट कर लेते हैं अपना. अच्छा, जो हमने ओशन एक्स्ट्रा डाउनलोड किया था, प्लगइन इंस्टॉल किया था, उसने हमें ये वाली फंक्शनैलिटी प्रोवाइड की है. फॉर एग्जाम्पल, मैंने होम पेज, अगर ये सिंपल इसको मैं कर देता हूँ, नाम मैंने लिखा, टाइटल लिखा, और इसको मैं अगर पब्लिश कर दूँ, तो पहले मैं दिखाता हूँ कोई ये पेज आपको कैसे विजिबल होगा, इसका इंटरफेस कैसा होगा. इसको अगर हम पेज को व्यू करें, तो स्टार्ट में कुछ ऐसे होगा. लेकिन अगर हम ये वाला पेज देखें, तो इसमें हमारे पास कुछ टाइटल नहीं नज़र आ रहा है, हेडर नज़र आ रहा है, और यहाँ पर कोई टाइटल नहीं है, कोई साइड बार नहीं है, ये फुल विथ है. तो ये ओशन एक्सटेंड हमें ये फंक्शनैलिटी देगा कि हम सारा कुछ लेआउट इसमें सेटिंग कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अभी जो हमने पेज क्रिएट किया, इसमें साइड बार आ रहा है, ठीक है, इसमें टाइटल भी आ रहा है, हमें ना टाइटल चाहिए ना ही साइड बार चाहिए. तो इसको रिमूव करने के लिए आप क्या करेंगे, कॉन्टेंट लेआउट में जाके इसको 100% फुल विथ कर दें, टाइटल में आके आप इसको क्या करें, डिसेबल कर दें. और अगर फॉर एग्जाम्पल आप ओशन डब्ल्यू बी थीम यूज़ नहीं कर रहे, तो एलिमेंटर, अगर आप एलिमेंटर यूज़ करें, तो एलिमेंटर का डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट भी आपको मिल जाएगा, जो ये फुल विथ कर देता है, यानी कि साइड बार को रिमूव कर देगा. आपने यहाँ पर जाना है पेज एट्रीब्यूट में, पेज एट्रीब्यूट में जाके आपने टेम्पलेट सेलेक्ट करना है एलिमेंटर फुल विथ. और अगर आप ये वाला नहीं भी करते या ओशन डब्ल्यू पी यूज़ नहीं करते, तो एलिमेंटर फुल विथ वाला टेम्पलेट ही आपको ये फुल विथ टेम्पलेट प्रोवाइड कर देगा. अगर हम इसको अपडेट करें और यहाँ पर चेक करें, तो अब हमें ब्लैंक पेज मिल रहा है, यानी कि एक हेडर मिल रहा है और नीचे फुटर मिल रहा है, दरमियान में कोई कंटेंट नहीं है. अच्छा, हमें यही चाहिए था फिलहाल. अब हम एक और पेज क्रिएट कर लेते हैं, ब्लॉग का पेज क्रिएट कर लेते हैं. अगर हम अपने इस ब्लॉग के पेज में जाएं, तो यहाँ पर साइड बार भी है और ये ब्लॉग का टाइटल भी आ रहा है, तो यानी कि इसमें हमें फुल विड्थ नहीं चाहिए. और ये साइड बार जो है डिफ़ॉल्ट है, इसमें सारी चेंजेस आप कर सकते हैं, और वो कैसे करेंगे मैं आपको आगे बताता हूँ. लेकिन इस वाले पेज में हमें सिर्फ ये टाइटल ही लिखना है, और यहाँ से कोई सेटिंग नहीं करनी, क्योंकि हमें इस पेज में जो ब्लॉग का पेज होता है, उसमें यूजुअली साइड बार होता है, उसमें रिसेंट पोस्ट आ रही होती हैं, कैटेगरीज डिस्प्ले हो रही होती हैं, और सारा कुछ आपने ये कैसे चेंज करना है वो मैं आपको बताता हूँ. हमारा ब्लॉग का पेज बन गया, अब हमारे पास दो पेजेस बन गए. अच्छा, अब हम चाहते हैं कि हमारे पास जो ये होम पेज है, ये एज अ फ्रंट पेज डिस्प्ले हो, यानी कि अगर आप लिंक देखें ना, ये होम पेज पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर मुझे सिर्फ डोमेन की लिंक नज़र आ रही है, और यहाँ पर अगर मैं अभी होम पेज पर जाऊँ, तो मुझे यहाँ पर स्लैश होम नज़र आ रहा है, यानी कि जो पेज मैंने क्रिएट किया है होम वाला, उसको अगर मैं स्लैश करके होम लिखूँ, तो होम का पेज आएगा, और ब्लॉग लिखूंगा तो यहाँ पर ब्लॉग का पेज जो मैंने क्रिएट किया है वो डिस्प्ले होगा.
लेकिन मैं चाह रहा हूँ जो होम वाला पेज है और ये इस वाले होम पेज में फ़र्क है, यहाँ पर आपको कोई स्लैश डालने की ज़रूरत नहीं है, आपने साइड डायरेक्ट डोमेन लिखी तो आपके पास ये होम पेज डिस्प्ले हो रहा है, लेकिन अगर यहाँ पर आपको होम पेज डिस्प्ले करना है तो आपको यहाँ पर होम लिखना होगा। ये कैसे चेंज करेंगे ये मैं आपको बताता हूँ। हम चाहते हैं कि जो हमारा होम वाला पेज है ये डिफ़ॉल्ट, अगर हम डोमेन का नाम लिखें तो हमारे पास वो डिफ़ॉल्ट वो शो हो। अभी अगर मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिखता हूँ डोमेन का नाम तो मुझे ये वाला पेज शो हो रहा है, हमें ये वाला होम पेज नहीं चाहिए, जो हमने खुद ये वाला क्रिएट किया होम पेज हमें वो चाहिए यहाँ पर सामने फ्रंट पे। तो उसकी सेटिंग के लिए आपको जाना होगा यहाँ पर नीचे सेटिंग्स में जाके रीडिंग में, रीडिंग में जाना है। रीडिंग में जो आपका डिफ़ॉल्ट होम पेज सेलेक्ट हुआ हुआ है वो लेटेस्ट पोस्ट वाला हुआ है, यहाँ पर हम इसको चेंज करेंगे स्टैटिक पेज में। होम पेज में हम सेलेक्ट करेंगे जो हमने होम पेज, हमने अभी तक दो पेज क्रिएट किए हैं इसलिए यहाँ पर दो डिस्प्ले हो रहे हैं। होम पेज में हमने सेलेक्ट करना है होम को और ब्लॉक के लिए हमने करना है ब्लॉक को। अब यहाँ पर सेव सेटिंग करें और अब अगर हम अपने डोमेन में जाएंगे और इसको रिफ्रेश करेंगे तो हमें ये वाला पेज डिस्प्ले नहीं होगा, हमने जो होम पेज क्रिएट किया था डिफ़ॉल्ट अब वो वाला हो गया। यानी कि अब हम जब इसको चेंज करके यहाँ पर एलिमेंटर को यूज़ करके बिल्ड करेंगे तो हमारे पास वही वाला होम पेज डिस्प्ले हो रहा होगा यहाँ पर। तो हमारे पास ये तो हो गया, लेकिन अभी हमारे पास मेन्यू में कुछ नहीं डिस्प्ले हो रहा और फुटर ही हो रहा है। ये सारी कस्टमाइजेशन कैसे करनी है मैं आपको बताता हूँ अभी। अब सबसे पहले हम मेन्यू क्रिएट कर लेते हैं। ये जो हमारे पास जो हेडर आ रहा है यहाँ पर, अभी हमारे पास सिर्फ टाइटल है, यहाँ पर कोई मेन्यू नहीं है। स्टार्ट में हम मेन्यू डाल लेते हैं, अभी फ़िलहाल हमने दो पेज क्रिएट किए हैं तो हम वही मेन्यू में डाल सकते हैं। अब उसके लिए मेन्यू में डालने के लिए आपने जाना होगा अपीयरेंस में, मेन्यूज़। ये सारा डिस्कस करेंगे हमने कि ये कस्टमाइजेशन का क्या पर्पस है, विजिट्स का क्या पर्पस है, और ये जो हेडर एंड फुटर आ रहा है, ये जो हमने प्लगइन इंस्टॉल किया था हेडर एंड फुटर वाला, इसकी वजह से आ रहा है और इसका क्या पर्पस है वो भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने मेन्यूज़ में जाना है, यहाँ पर क्रिएट अ न्यू मेन्यू, ये डिफ़ॉल्ट इसलिए आ रहा है कि हमने जो ब्लॉग्स इम्पोर्ट किए थे उनकी वजह से डिफ़ॉल्ट मेन्यू आ रहा है। आपने यहाँ पर क्रिएट न्यू मेन्यू करना है, उसके बाद कोई भी मेन मेन्यू नाम दे दें। और अच्छा, अब ये मेन मेन्यू आपने डिस्प्ले कहाँ करना है, आप इसको टॉप बार में भी डिस्प्ले कर सकते हैं, आप इसको मेन में भी कर सकते हैं, फुटर में भी कर सकते हैं। अब ये टॉप बार का है, आपने जो ये पेज नज़र आ रहा है ऊपर ये स्पेस नज़र आ रही होगी, ये हेड टॉप बार भी होती है जहाँ पर कभी सोशल मीडिया के लिंक्स होते हैं या कॉन्टैक्ट नंबर होता है, ईमेल होती है यूजुअली, यहाँ पर भी अपना आप एक मेन्यू क्रिएट करके वहाँ पर भी आप डिस्प्ले करवा सकते हैं। लेकिन फिलहाल हमने यहाँ पर अपने मेन हेडर में यहाँ पर डिस्प्ले करना है, तो आपने यहाँ पर मेन में सेलेक्ट करना है और क्रिएट करना है। अच्छा, फिलहाल हमारे पास हमने दो पेज क्रिएट किए, एक होम पेज और एक ब्लॉग पेज। हम उसे ऐड करने के लिए आप ये दो सेलेक्ट करें, ऐड कर दें होम पेज ऊपर। अच्छा, अब यहाँ पर आपके पास कुछ और ऑप्शंस भी नज़र आ रहे हैं, पोस्ट भी नज़र आ रही हैं आपको, कस्टम लिंक्स नज़र आ रही हैं, कैटेगरीज नज़र आ रहे हैं, यानी कि आप जो अपने मेन मेन्यूज हैं आप ये भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपकी कोई पोस्ट का लिंक है, आपने अपने मेन मेन्यू में या ब्लॉग के अंदर सब मेन्यू में आपने क्या करना है, अपने पोस्ट को डिस्प्ले करना है, कोई कैटेगरीज को डिस्प्ले करना है जो आपने बनाई है, तो वो भी आप मेन्यू में डिस्प्ले कर सकते हैं। आप कोई कस्टम लिंक है, फॉर एग्जांपल आपने कोई मेन्यू में कोई एक ऐसी लिंक डिस्प्ले करनी है जो किसी और वेबसाइट को रीडायरेक्ट कर देगी, तो उसकी भी आप यहाँ पर लिंक दे सकते हैं। और यानी कि फॉर एग्जांपल कोई भी लिंक होगी, फिलहाल मैं ये हैश डाल देता हूँ और इधर ही मैं बना देता हूँ अबाउट अस का और कॉन्टैक्ट का। फॉर नाउ मैंने किया है, लेकिन अगर आपने अबाउट अस कॉन्टैक्ट अस का बनाना होगा तो आपने इसी तरह प्रॉपर पेज बनाना होगा, इस तरह होम पेज और ब्लॉग पेज बनाया हमने, आपने इसी तरह अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस का पेज बनाना होगा और वो यहाँ पर करना होगा। फॉर नाउ मैं एक वैरायटी भी है और हमारे पास अभी टाइम नहीं होगा कि हम सारे पेजेस क्रिएट करें, तो इसलिए मैंने अभी एक कस्टम लिंक्स डाल दिए, इसको सेव करें। अभी आप रिफ़्रेश करेंगे तो ये हमारे पास जो हमने यहाँ पर अपने मेन्यू में डाला था वो सारा यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। अब हम जल्दी से कस्टमाइजेशन कर लेते हैं हेडर एंड फुटर की। सबसे पहले आपने इसको समझना है। अब जो थीम का जो क्राइटेरिया होता है ना जो सेलेक्ट करने का, वो इसी पर डिपेंड करता है, इस कस्टमाइजेशन सेक्शन पर आपने जो चूज़ करनी है फ्री थीम्स। प्रीमियम में तो आपको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है, ये जो कस्टमाइजेशन का सेक्शन है ये हर थीम का डिफरेंट होगा,
यानी कि जो आपको यहाँ पर अभी ऑप्शंस मिलेंगे ज़रूरी नहीं है कि जो आपको ओशन डब्ल्यूपी में मिल रहे हैं वो आपको एस्ट्रा में भी मिलेंगे और बाकियों में भी मिलेंगे, ये वाले कस्टमाइजेशन के। तो आपने इसी बेस पे चेक करने हैं कि आपको किस थीम डेवलपर ने, किस थीम ने आपको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दी है चेंजेस करने की। फॉर एग्जांपल आप कोई रैंडमली थीम डाउनलोड कर देते हैं, उसमें उन्होंने आपको फ्लेक्सिबिलिटी ही नहीं दी चेंज करने की, यानी कि आप उसमें हेडर में कुछ चेंजेस नहीं कर सकते, फुटर में नहीं कर सकते, बस जो उनका डिफ़ॉल्ट है वही यूज़ कर सकते हैं, तो उसका फ़ायदा नहीं है। यानी कि अगर आपको कोई क्लाइंट रिक्वायरमेंट्स देता है प्रॉपर कि आपने हेडर में ये करना है, फुटर में ये करना है, और आप वो नहीं कर सकते तो उस थीम का फ़ायदा फिर नहीं है। जो ओशन डब्ल्यू पी है वो आपको एटलीस्ट कम अज़ कम आपको प्रीमियम जो थीम्स होती हैं उस लेवल की आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि आप चेंजेस कर सकते हैं। आप हर सेक्शन को कर सकते हैं, आप अपना हेडर सारा कुछ चेंज कर सकते हैं, फुटर कर सकते हैं, आप जो अपने प्रोडक्ट के वू कॉमर्स के पेजेस हैं वो सारा कुछ चेंज कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम जाएंगे हेडर, यहाँ आपने बॉटम में आके हेडर में जाना है। अच्छा, सबसे उससे पहले ये जो टॉप बार नज़र आ रही है आपको, हम अपने आप यहाँ पर ये टॉप बार भी क्रिएट कर सकते हैं। आप यहाँ पर अपना सोशल मीडिया लिंक शो कर सकते हैं, आप अपना कंटेंट डिस्प्ले करवा सकते हैं, जो भी यहाँ पर लिखेंगे वो पर डिस्प्ले होगा, लेकिन फ़िलहाल हम इसको यूज़ नहीं करेंगे, इसको मैं डिसेबल कर देता हूँ। उसके बाद हम हेडर पर जाएंगे, हेडर में सबसे पहले हम जाएंगे जनरल में। अब देखें तो हमारा यहाँ पर इसका बैकग्राउंड हेडर का क्या है, ये वाला कलर है, और इसका मैंने आपको कोड, इस कलर का कोड मैंने इन्फो सेक्शन में दिया हुआ है, आई गेस यस, यहाँ पर मैंने कलर कोड दिया, यही कलर कोड हम यूज़ करेंगे। ये कलर कोड कॉपी करें और हेडर में आके ये जो बैकग्राउंड कलर है वो यहाँ पर सेलेक्ट करें और ये कलर कोड दे दें। अच्छा, उसके बाद अब ये जो ऊपर कंटेंट है मेन्यूज़, ये ब्लैक नज़र आ रहा है, उसके लिए आप क्या करें कि मेन्यूज़ में जाएं, मेन्यूज़ में आके जो लिंक का कलर है इसको वाइट कर दें। अच्छा, अब यहाँ पर आपको स्टार्ट में ये लोगो की जगह, यहाँ पर लोगो होता है, आपको ये साइट टाइटल नज़र आ रहा है, इसको चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर जाना होगा लोगो में, हेडर में ही जाके लोगो, यहाँ पर आपने लोगो सेलेक्ट करना है, जो यानी कि अभी जो भी इमेजेस हम यूज़ करेंगे लोगो वगैरह उसकी मैंने आपको इसी एसेट्स में दिया हुआ है फोल्डर में इमेजेस, हम ये सारी कर लेते हैं। हमने फिलहाल वाइट लोगो, ये वाला जो लोगो है हम फोटो में यूज़ करेंगे, ये वाला वाइट लोगो सेलेक्ट कर लेते हैं, स्किप क्रॉपिंग। पब्लिश कर दें जितने भी चेंजेस किए हैं। अच्छा, ये जो फुटर की जो कस्टमाइजेशंस हैं और फुटर की जो कलर और ये वाले कंटेंट की कस्टमाइजेशन है वो यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप फुटर में जाएं तो फुटर में यहाँ पर आप अपने कॉपीराइट चेंज कर सकते हैं, और अगर आप फुटर के विजिट्स में जाएं, अच्छा विजिट्स की सेटिंग और जो कलर की सेटिंग है बैकग्राउंड और टेक्स्ट कलर वो हम यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन ये वाली चेंजेस अभी हम यहाँ पर नहीं करेंगे, इसका मैं बताता हूँ कि आपने क्या करना है। और जो ये यहाँ पर विजिट्स, फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम देखें कि हमारे बॉटम में यहाँ पर ये तीन कॉलम्स हैं, तो ये वाली जो थीम है ओशन डब्ल्यू पी आपको चार कॉलम्स प्रोवाइड करती है डिफ़ॉल्ट, यानी कि आपके फुटर में चार कॉलम होंगे। हमने जो ये फुटर बनाया ये वाला फुटर, ये इस थीम का फुटर यूज़ नहीं किया, हमने एक कस्टमाइज फुटर बनाया, और इसकी वजह क्या है ये मैं आपको बताता हूँ आगे जाके। अभी फ़िलहाल अगर फॉर एग्जाम्पल आपने कस्टमाइज फुटर नहीं बनाना, आपने थीम का ही फुटर यूज़ करना है और फुटर को चेंज करना है, अभी फॉर एग्जांपल यहाँ पर तो कुछ भी डिस्प्ले नहीं हो रहा, और फुटर की कस्टमाइजेशन करनी है और उसमें कंटेंट ऐड करना है, तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ अपीयरेंस में और विजिट्स में। अभी अगर हम विजिट्स में देखें, इसमें इधर इस सेक्शन में हम ये कर सकते हैं कि अपने जो साइड बार हैं उनकी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं, उसमें कंटेंट कौन सा डिस्प्ले होगा उसकी सेटिंग कर सकते हैं, और जो हमारा फुटर है
उसकी सेटिंग कर सकते हैं. अभी अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास जो ये वाली थीम है ओशन डब्ल्यू पी, उसमें हमारे पास चार कॉलम्स होते हैं फुटर के, यानी कि जिस तरह इसमें हमारे पास तीन है, इस तरह हमारे पास चार हो सकते हैं. इसलिए हमारे पास ये आ रहा है फुटर वन, फुटर टू और फुटर थ्री. फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं फुटर वन में, अगर हम कोई डमी कंटेंट डाल के चेक करते हैं, अगर फॉर एग्जाम्पल हम टेक्स्ट ऐड करें फुटर वन में, ऐड विजिट, हम कोई भी कंटेंट डाल लेते हैं फिलहाल. टाइटल दे देते हैं और इसको सेव कर दें, बल्कि ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है. आपने सिर्फ यहाँ पर कंटेंट डालना है. और अब अगर हम इसको रिफ्रेश करेंगे अपने होम पेज को, एक मिनट, अच्छा अभी ये फिलहाल देखें हमारे पास चार कॉलम्स हैं, यानी कि चार फुटर हैं, तो इसका मतलब है कि हमारे पास चार कॉलम है, फुटर वन, फुटर टू, फुटर थ्री. हमने फिलहाल फुटर वन और फुटर टू में कंटेंट डाला है, तो ये इस तरह डिस्प्ले हो रहा है फुटर में. अच्छा अब अगर आपने फुटर कॉलम थ्री और कॉलम फोर को यूटिलाइज़ करना है, तो उसमें आप कोई भी कॉन्टेंट डाल सकते हैं. आप यहाँ से इमेजेस डाल सकते हैं, आप सोशल शेयर की लिंक डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं. और इसका जो कलर वगैरह है, बैकग्राउंड वगैरह, ये कस्टमाइजेशन यहाँ पर आके चेंज होंगी. कस्टमाइजेशन में फुटर के विजिट में आके यहाँ पर चेंज होंगी. लेकिन हम जो ये आज का फुटर डिज़ाइन करेंगे वो इस तरह से डिज़ाइन नहीं करेंगे. क्यों? क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम है. इसमें जो कस्टमाइजेशन है, हेडर फुटर दोनों में प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको बताता हूँ कि फॉर एग्जांपल आपको क्लाइंट एक डिज़ाइन देता है और आपको इस तरह का डिज़ाइन देता है कि आपने ये वेबसाइट बनानी है. और अगर आप ये डिज़ाइन देखें, अगर आप ये डिज़ाइन देखें तो इसका हेडर किस तरह है, इसका हेडर कुछ इस तरह है. इसके हेडर में मेन्यूज़ यहाँ पर डिस्प्ले हो रहे हैं, एक सर्च का यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, लोगो यहाँ पर है, यहाँ पर भी सोशल लिंक्स हैं, यहाँ पर भी हैं. तो अगर हम इसकी कस्टमाइजेशन देखें इस थीम की, तो इसमें इस तरह की नहीं. आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर सर्च बार यहाँ पर ऐड कर सकते हैं. अगर आप टॉप बार में देखें तो टॉप बार में भी आप इस तरह की कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते कि आप यहाँ पर सर्च बार डाल दें और यहाँ पर लोगो ये टॉप बार में यहाँ डालें और मेन्यू इस तरह, यानी कि ये वाली कस्टमाइजेशन आप इसमें इस डिफ़ॉल्ट सेटिंग में नहीं कर सकते. और फुटर तो चलो इस डिफ़ॉल्ट फुटर बन जाएगा, लेकिन अगर आपको कोई और डिज़ाइन मिलता है जिसमें फुटर कॉम्प्लेक्स है, आपको इस तरह का कोई डिज़ाइन मिला है, आपको कुछ इस तरह का डिज़ाइन मिला है जिसमें फुटर इस तरह आपने बनाना है, अब इस डिफ़ॉल्ट को देखें तो आप ये वाला फुटर इस तरह डिज़ाइन नहीं कर सकते. आप ये तीन कॉलम यूज़ कर लेंगे, लेकिन ये वाली जो सेटिंग्स हैं ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, यानी कि आपको कस्टम सीएसएस लगानी होगी या शायद आपको एक कस्टम फुटर बनाना होगा. और ये वाली अब इसको आपने फुलफिल करना हो तो आप इस तरह क्या करेंगे कि ये वाला फुटर, यानी कि इसमें तो फुटर आसान है, अगर आपको कॉम्प्लेक्स हेडर फुटर मिले तो आपने उसके इसमें क्या करना है. अब इसके दो सॉल्यूशंस हैं, या तो आप करें थीम की सेटिंग्स में जाएं, थीम की फाइल्स में जाएं और अपना कस्टम कोड करें. वर्डप्रेस में जो भी प्रॉब्लम होगी उसके एटलीस्ट दो सॉल्यूशन होंगे, या तो आप कोडिंग करें वो तो जो डेवलपर्स वर्क कर पाएंगे, और अगर आप या तो है कोई प्लगइन यूज़ करें, प्लगइन्स ने आपके कोई ना कोई सॉल्यूशन दिया होगा, कोई ना कोई प्लगइन होगा जो प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा होगा. अब उसके लिए हमने प्लगइन पहले से इंस्टॉल किया हुआ है जो ये कस्टम हेडर फुटर हमें देगा.
हमने प्लगइन इंस्टॉल किया था एक, अगर मैं यहाँ पर प्लगइन में हूँ तो हमने एक हेडर एंड फुटर का एक ये वाला एलिमेंटर हेडर एंड फुटर, इससे क्या होगा कि हम एलिमेंटर पे ही अपना कस्टम हेडर एंड फुटर बना सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पर एलिमेंटर को यूज़ करके हेडर एंड फुटर बनाएंगे तो वेबसाइट में इनकी जगह जो ये हमारे पास डिफ़ॉल्ट आ रहे हैं, एक मिनट, हमारे पास जो डिफ़ॉल्ट आते हैं अपनी थीम के स्टार्ट में ये वाले, इनकी जगह जो हम डिज़ाइन करेंगे वही वाले डिस्प्ले होंगे। अब जो हम हेडर तो यही वाला यूज़ करेंगे जो इस थीम का है, लेकिन फुटर हम अपना कस्टम डिज़ाइन करेंगे, तो आपको आइडिया हो जाए कि अगर आपने कस्टम फुटर बनाना हो एलिमेंटर पे उसकी सेटिंग्स कैसे करेंगे। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एलिमेंटर वाली चीज़ें एंड में करेंगे, हम जो ये कस्टमाइजेशन है ये कर लेते हैं। यहाँ पर अगर हम अपने ब्लॉग पेज पर आएँ, अभी तो हमें पोस्ट कुछ इस तरीके से डिस्प्ले हो रही है, लेकिन अगर हम अपनी वेबसाइट पर जाएं तो हमारे पास ब्लॉग का पेज डिफरेंट है। हमारे पास ब्लॉग का पेज कुछ इस तरह, यानी कि ब्लॉग पेस्ट इस तरह कार्ड्स की फॉर्म में डिस्प्ले हो रही है। इसको चेंज करने के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पर ब्लॉग में जाना है, ब्लॉग वाले टैब में, और यहाँ से ब्लॉग की एंट्रीज में जाना है, और यहाँ पर हमने सिर्फ एक चेंज करनी है। चेंज ये करनी है कि जो ब्लॉग का स्टाइल है लार्ज इमेज की जगह हमने करना है ग्रिड में। अब ये इस तरीके से जिस तरह हमारा था इसी तरह डिस्प्ले हो रहा है। अगर हम साइड बार को भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, अगर हम इसमें देखें तो हमारा साइड बार थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड कलर ग्रे है। अगर हमें साइड बार में चेंजेस करनी है तो उसके लिए हमें जाना होगा साइड बार, बैकग्राउंड कलर सेलेक्ट करें और इसको हल्का सा ग्रे, और अगर अभी हम देखें तो ये सही तरीके से डिस्प्ले नहीं हो रहा, ये बिल्कुल बैकग्राउंड साथ टच हुआ है तो कलर के साथ। इसको चेंज करने के लिए हमें यहाँ पर पैडिंग चेंज करनी होगी, इसको हम 30 दे देते हैं। अब ठीक है, कलर अब सही है। अच्छा, जिस तरीके से हमने यहाँ पर फुटर को देखा था कि हम फुटर में चेंजेस कर सकते हैं विजिट्स में आके, इसी तरह हम साइड बार को भी कर सकते हैं। वो किस तरह करना है वो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। अच्छा, हमारे पास ये ब्लॉग पेज रेडी हो गया। अब हमने क्या करना है कि, और हमारे पास ब्लॉग पेजेस के अलावा हमारे पास यहाँ पर है एक शॉप का पेज है और अकाउंट का पेज है। अभी मैं एलिमेंटर की जितनी भी डेवलपमेंट है वो लास्ट में करेंगे, उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि अकाउंट पेज और शॉप पेज का ये, अच्छा ये वाले पेजेस किस तरह हैं और ये प्रोडक्ट्स किस तरह हैं ये मैं बता देता हूँ। अब हम शिफ्ट हो जाते हैं वू कॉमर्स पे। विजिविक कॉन्सेप्ट ये भी मैं डिस्कस कर लेता हूँ। एलिमेंटर इतना फेमस क्यों है, क्योंकि अभी हम जब देखेंगे एलिमेंटर को यूज़ करेंगे तो विजिविक कॉन्सेप्ट ये कि इसकी अगर हम एक्रोनिम देखें, इसका मतलब है व्हाट यू सी इज़ व्हाट यू गेट, यानी कि जो हम डिज़ाइन कर रहे हैं तो हमें डिस्प्ले भी हो रहा होता है साथ साथ, तो इसलिए हमें आसानी हो जाती है। यानी कि अगर हम गुटेनबर्ग यूज़ करें, बिल्डर यूज़ करें, तो इसमें इस तरह नहीं है। आप बैक एंड पे डेवलपमेंट कर रहे होते हैं, आपको पता नहीं चल रहा होता कि फ्रंट पेज पर डिज़ाइनिंग क्या होती है, आपको बार बार देखना होता है, लेकिन एलिमेंटर में जिस तरीके से आप डिज़ाइनिंग कर रहे होंगे इसी तरह आपका होम पेज सामने शो हो रहा होगा। अच्छा, चाइल्ड थीम को भी मैं एंड में डिस्कस करता हूँ। अब वू कॉमर्स, आपने अगर ई कॉमर्स की फंक्शनैलिटी आपको अपनी वेबसाइट में चाहिए, उसके लिए आपको क्या करना होगा, वू कॉमर्स का प्लगइन यूज़ करना होगा। जो जितनी भी 25% वू कॉमर्स की ई कॉमर्स की वेबसाइट है इंटरनेट पे, उसमें 25% वू कॉमर्स पे बनी हुई है। आप कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स भी ई कॉमर्स की वेबसाइट वू कॉमर्स में बना सकते हैं। इसमें आपको बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटीज़ और फीचर्स मिलेंगे। आपको आप कह सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स रिक्वायरमेंट भी होगी अगर ई कॉमर्स वेबसाइट की, फॉर एग्जाम्पल दराज है, दराज एक मल्टी वेंडर वेबसाइट है, लेकिन एक मल्टी वेंडर प्लगइन और वू कॉमर्स को यूज़ करके आप दराज जैसी लेवल की वेबसाइट बना सकते हैं, इसमें इतने ज़्यादा फीचर्स हैं। अच्छा, अब वू कॉमर्स की फंक्शनैलिटी यूज़ करने के लिए उसका हमें प्लगइन इंस्टॉल करना होगा। हम प्लगइन के सेक्शन में आते हैं, ऐड न्यू,
अच्छा, ये वाला जो सेक्शन है ये इसलिए मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ अभी पहले कि आपको जो ये वाला पेजेस हैं, शॉप का पेज और जो माय अकाउंट का पेज है और ये जो ब्लॉग की सारी ये सारे जो ये हैं, ये सारा कुछ आपको वू कॉमर्स से ही मिलेगा। तो सबसे पहले इसलिए हम वू कॉमर्स इंस्टॉल कर लेते हैं। एनी क्वेश्चंस प्लीज? अच्छा, वू कॉमर्स का आप यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर आपने कोई भी प्लगइन इंस्टॉल करना है, सबसे पहले आप उसकी डॉक्यूमेंटेशन देख लिया करें। फॉर एग्जांपल, मैं वू कॉमर्स प्लगइन लिखता हूँ, ये वर्डप्रेस की डायरेक्टरी में ये लिस्ट हुए हुए होते हैं प्लगइन, तो आप यहाँ से उनकी सारी डिटेल्स, फॉर एग्जाम्पल आप कोई प्लगइन आप पहली बार यूज़ कर रहे हैं, आपको नहीं पता उस प्लगइन का, यानी कि आप सिर्फ टेस्टिंग के लिए कर रहे हैं, तो आपको किसी उसकी जितनी भी डिटेल्स हैं, डॉक्यूमेंटेशन है, वहाँ पर यहाँ पर रीड कर लें। हो सकता है कि आपको डेमो भी दिया हुआ, तो आपको पता चल जाएगा कि आप जो प्लगइन यूज़ कर रहे हैं इंस्टॉल किए, वो आपकी रिक्वायरमेंट पूरी करेगा भी या नहीं करेगा। तो आप सबसे पहले यहाँ से भी प्लगइन डाउनलोड कर सकते हैं। ये मैंने जो प्लगइन किए हैं वो यहीं से डाउनलोड करके आपको प्रोवाइड किए हैं, हम डायरेक्ट अपलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से आपने डाउनलोड करना है और या फिर आप डायरेक्ट इंस्टॉल भी कर लें WooCommerce। यहां से इंस्टॉल कर लें। और रीएक्टिवेट कर लें। अच्छा, अगर आपने इंस्टॉल किया तो आपको ये इनिशियल सेटअप करना होगा पहले। कोई भी फ़िलहाल डमी कंटेंट दे दें, जितनी भी आप इंस्टॉल स्टार्ट में देंगे बाद में आप चेंज कर सकते हैं, उसका कोई मसला नहीं है। अच्छा, यहाँ पर आप अगर आपकी जो भी फैशन की है, जो भी ई कॉमर्स की वेबसाइट है, या जो भी जिस किस्म के प्रोडक्ट्स होंगे, आप वो सेलेक्ट कर लें। और फ़िलहाल के लिए मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिज़िकल प्रोडक्ट्स हैं या डाउनलोडेबल हैं, वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लें। अच्छा, स्टार्ट में ये सेटिंग्स हैं कि आपके पास अगर कोई पहले से प्रोडक्ट्स हैं या नहीं। अच्छा, आपने इसको अनचेक कर देना है, क्योंकि अगर आप चेक करेंगे तो ये भी इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा और फिर इसमें टाइम लगेगा। आप इसको अनचेक कर दें, आपने अगर ज़रूरत होगी तो ये बाद में आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ये भी प्लगइन्स ही हैं। अच्छा, ये आपको थीम्स रिकमेंड कर रहा है, लेकिन जो हमने करंट थीम जो हम यूज़ कर रहे हैं हम इसी के साथ जाएंगे, तो आपने इसको सेलेक्ट करना है कंटिन्यू विद माई एक्टिव थीम। ये रिकमेंड कर रहा है कि आप वू कॉमर्स के साथ जेट प्लगइन को कनेक्ट करें, लेकिन इसको नो थैंक्स कर दें। अच्छा, अब वू कॉमर्स को अगर हम अलग से एक टॉपिक बन सकते हैं, वू कॉमर्स इतनी फ्लेक्सिबिलिटी और इतना बड़ा टॉपिक है कि इसमें बहुत ज़्यादा सेटिंग्स हैं। आप कुछ यानी कि अगर हम इसकी सारी सेटिंग्स को डिस्कस करने लग जाएं तो शायद 2-3 घंटे यहीं पर ही लग जाएंगे। हम इसमें मेन मेन चीज़ें देखेंगे जो फिलहाल इस सेशन के लिए ज़रूरी हैं। आपने सबसे पहले इसके दो, आपको जब इंस्टॉल करेंगे आपको यहाँ पर दो पोस्ट टाइप नज़र आएंगी न्यू, एक प्रोडक्ट की नज़र आएगी, एक वू कॉमर्स की नज़र आएगी। अच्छा, पहले मैं वन बाई वन डिस्कस कर देता हूँ। जो जितने भी आपके वेबसाइट में प्रोडक्ट्स होंगे वो इस सेक्शन में होंगे, आपने कोई ऐड करना वो यहाँ पर करेंगे। इस तरह आपके ब्लॉग पोस्ट की कैटेगरीज थी, इसी तरह आपकी प्रोडक्ट्स की भी होती हैं, आपने ज़ाहिर कैटेगराइज करना होता है। अच्छा, आप
टैग्स आप टैग्स को एज अ ब्रांड भी समझ लें, यूज़ कर सकते हैं. एट्रीब्यूट्स, अच्छा एट्रीब्यूट्स में बताऊँ कि अगर फॉर एग्जांपल आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, प्रोडक्ट में आपका कोई शर्ट है फॉर एग्जांपल, अब शर्ट है आपने उसकी, आपने वेरिएबल प्रोडक्ट बनाना है. फॉर एग्जांपल आपको रिक्वायरमेंट आती है कि आपने एक सा प्रोडक्ट बनाना है जिसमें एक शर्ट या शर्ट्स हम डिस्प्ले करेंगे और डिफरेंट साइज़ की शर्ट्स होंगी और डिफरेंट कलर्स की होंगी. आप यहाँ पर अपना प्रोडक्ट तो बना देंगे लेकिन ये जो वेरिएशन होंगी यानी कि उसकी साइज़, उसका कलर या बाकी सारी चीज़ें होंगी या डिफरेंट किस्म की होती हैं, वो एट्रीब्यूट्स में आएंगी. हम चेक कर लेंगे किस तरह क्रिएट करते हैं, लेकिन सबसे पहले हम अगर आप पेजेस में जाके देखें, यहाँ पर भी कुछ चीज़ें ऐड हुई होंगी इंस्टॉल करने के बाद. अब हम पेजेस में देखें तो हमारे पास, हमने क्रिएट किए थे एक ब्लॉग पेज क्रिएट किया था और होम पेज क्रिएट किया था. ये वाले अब जैसे ही हमने WooCommerce इंस्टॉल किया, डिफ़ॉल्ट पेजेस आपको WooCommerce प्रोवाइड करता है. अच्छा, अब ये अकाउंट का पेज यानी कि सारे पेजेस जो डिस्प्ले हो रहे हैं यहाँ पर वेबसाइट में, आपको पहले से बनाए हुए मिलेंगे. ये जो शॉप का पेज है ये भी आपको पहले से बना हुआ मिलेगा. फॉर एग्जांपल अभी अगर हमें शॉप पे जाऊंगा, अभी तो फिलहाल कोई प्रोडक्ट नहीं है, ब्लैंक होगा. अभी नो प्रोडक्ट्स वर फाउंड मैचिंग योर सिलेक्शन क्राइटेरिया. अभी हमारे पास शॉप का पेज कुछ इस तरह डिस्प्ले हो रहा है. साइड बार जो है ये वही जो हमारा ब्लॉग वाला था वही डिस्प्ले हो रहा है. इसको कैसे चेंज करना है, अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारा साइड बार कुछ इस तरह है. ये वाली रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं कि आपका जो शॉप का पेज है उसमें रिक्वायरमेंट हो कि आप उसको फ़िल्टर कर सकें बाय कैटेगरीज और प्राइस. तो ये वाला जो साइड बार है इसको किस तरह चेंज करना है ये भी मैं बताता हूँ. लेकिन सबसे पहले हमारे पास जो मेन्यू है इसमें अपना ये लिंक्स डाल देते हैं, या उससे पहले हम क्या करते हैं कि ये चेक कर लेते हैं कि हमने प्रोडक्ट कैसे क्रिएट करना है. अच्छा, पहले WooCommerce की जो बाकी सेटिंग्स हैं, अब यहाँ पर हम सेटिंग्स को डिस्कस नहीं करेंगे लेकिन मैं बता देता हूँ कि हमारे पास जितने भी ऑर्डर्स होंगे, कोई प्रोडक्ट कोई ऑर्डर करता है तो उसकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आएगी. ठीक है, आपने कूपन्स मैनेज करना है यानी कि अपनी प्रोडक्ट्स में कूपन्स ऐड करना है, वो यहाँ से ऐड कर सकते हैं. आपको रिपोर्ट चाहिए कि हर महीने, आपको बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल मिलेगी रिपोर्ट में. आप पूरी एनालिटिक्स आपको मिलेंगी इस रिपोर्ट सेक्शन में. आप डाउनलोड कर सकते हैं कि आपकी मंथली सेल्स कितनी जनरेट हुई हैं. और सेटिंग में अगर हम जाएं तो जो सारी पेमेंट इंटीग्रेशन होती हैं और प्रोडक्ट्स की सेटिंग्स होती हैं वो आपको सेटिंग ऑप्शन में मिलेगी. अच्छा, इसी सेटिंग के ऑप्शन में आपको शिपिंग की सेटिंग भी मिलेगी. अगर हम देखें यहाँ पर, आप प्रोडक्ट्स की सेटिंग कर सकते हैं, शिपिंग की कर सकते हैं, पेमेंट की कर सकते हैं और ये सारी कर सकते हैं. ये जो कॉम्प्लेक्स रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसमें वैसे स्टार्ट में आपको कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन शिपिंग का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आपको रिक्वायरमेंट मिलती है कि आपने इस तरीके से शॉप सेटअप करनी है कि डिफरेंट एरिया के लिए डिफरेंट प्राइस हो शिपिंग की, तो उसकी जो सारी सेटिंग्स होगी वो शिपिंग के सेक्शन में होगी. और जो पेमेंट की इंटीग्रेशन होगी आपकी वेबसाइट में, पेपॉल या जो भी ऐड करना है वो इस सेक्शन में होगी. और अकाउंट्स वगैरह की और एडवांस भी काफ़ी हैं, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे लेकिन क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा इसमें. हम सबसे पहले प्रोडक्ट ऐड कर लेते हैं कि प्रोडक्ट किस तरह ऐड करते हैं. अच्छा, अभी प्रोडक्ट के लिए आपके पास क्या क्या होता है, एक अगर हम देखें अपना यहाँ पर प्रोडक्ट देखें, सिंगल प्रोडक्ट, तो हमारे पास टाइटल है, उसकी प्राइस है, डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, उसकी कैटेगरी डिस्प्ले हो रही है, एसकेयू डिस्प्ले हो रहा है और यहाँ पर उसकी ये नीचे बॉटम पे एक डिस्क्रिप्शन शो हो रही है और ये रिव्यूज़ का सेक्शन है. तो जल्दी से हम यहाँ पर कोई डमी कंटेंट दे देते हैं फिलहाल, कोई भी प्रोडक्ट का नाम दे दें. अच्छा, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के दो सेक्शन होंगे, एक ये नीचे डिस्प्ले हो रहा होगा और एक ये टॉप पे डिस्प्ले हो रहा होगा. ये वाली जो डिस्क्रिप्शन देंगे आप, ये वाली एक जो है बॉटम पे डिस्प्ले होगी और एक ये टॉप पे डिस्प्ले होगी. मैं फिलहाल डमी कंटेंट डाल देता हूँ दोनों में.
आपने प्रोडक्ट की प्राइस क्या देनी है, आप यहाँ पर देंगे सेल प्राइस. फॉर एग्जांपल आपके प्रोडक्ट में सेल है, यानी कि फॉर बीइंग टाइम आपको अगर कोई सेल प्राइस है, फॉर एग्जांपल आप $50 दे दें, लेकिन ये हम देंगे अभी फ़िलहाल तो नहीं देंगे. और यहाँ पर अभी यहाँ पर अगर हम देखें, दो ऑप्शन है आपके पास, एक सिंपल प्रोडक्ट का ऑप्शन है और एक वेरिएबल प्रोडक्ट का ऑप्शन है. अब सिंपल और प्रोडक्ट में क्या फ़र्क है, डिफरेंट ऑप्शन है. फिलहाल यहाँ पर हम सिंपल करेंगे डिस्कस, लेकिन वेरिएबल का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आपका प्रोडक्ट ऐसा है जिसमें डिफरेंट प्राइसेस हैं. आपकी शर्ट्स हैं फॉर एग्जांपल, आपकी स्मॉल शर्ट है उसकी डिफरेंट प्राइस है, आपकी लार्ज शर्ट है उसकी डिफरेंट प्राइस है. तो आप सिंपल की जगह वेरिएबल प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे, उसमें फिर आप डिफरेंट वेरिएशन देंगे. और वेरिएशन कहाँ से आएंगे, वो एट्रीब्यूट्स में जाके आप ऐड करेंगे, और उसके बाद फिर यहाँ पर एट्रीब्यूट सेलेक्ट करेंगे, तो वो तब वो जाके वेरिएबल प्रोडक्ट बनेगा. ये कॉम्प्लेक्स रिक्वायरमेंट है, लेकिन फिलहाल के लिए हम सिंपल एक अभी सिंपल प्रोडक्ट बनाएंगे रेगुलर प्राइस. और यहाँ पर बॉटम की डिस्क्रिप्शन और प्रोडक्ट की जो फीचर इमेज है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो शो हो रही है ये इमेज हम यहाँ पर देंगे. प्रोडक्ट इमेज में फिलहाल के लिए कोई भी दे देता है. और कैटेगरीज, जिस तरह हमने ब्लॉग पोस्ट की कैटेगरीज का वही कॉन्सेप्ट है, और इसी तरह ऐड करनी है जिस तरह हमने ब्लॉग के लिए कैटेगरीज बनाई थी, पेरेंट कैटेगरी और टॉप कैटेगरी, इसी तरह हमने इसी तरह प्रोडक्ट के लिए भी बनानी है. और हम जैसे ही वहाँ पर ऐड करेंगे, फिलहाल हमें डिफ़ॉल्ट जो है अनकैटेगराइज जो होती है डिफ़ॉल्ट कैटेगरी वही मिल रही है. अगर हम जिस तरह हमने ब्लॉग के लिए बनाई थी इसी तरह सेम वही, इसी तरह हम कैटेगरीज ऐड करेंगे और वो हमें यहाँ पर डिस्प्ले होंगी. हम अपने प्रोडक्ट्स को कैटेगराइज कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल शर्ट्स की अलग कैटेगरी है और पैंट्स की अलग है. और इसी तरह जब हम वो कैटेगरीज ऐड करेंगे तभी हमारे पास ये साइड बार में जो ऑप्शन आ रहा था, हमारे पास जो शॉप के पेज में साइड बार में ऑप्शन आ रहा था फ़िल्टर करने वाला, वो जब हम यहाँ पर करेंगे अपने प्रोडक्ट्स को कैटेगराइज तभी हमें वो फ़िल्टर बाय का ऑप्शन मिलेगा. और ये तकरीबन हर वो कॉमर्स में होता है, रिक्वायरमेंट होती है उनकी कि आप फ़िल्टर बाय एट्रीब्यूट्स करें, फ़िल्टर बाय, या फॉर एग्जांपल आप बुक्स की शॉप बना रहे हैं, आपको आपको एक प्रोजेक्ट मिला है जिसमें आपने बुक्स की शॉप बनानी है, और आपको रिक्वायरमेंट मिलती है कि हम उसको फ़िल्टर बाय ऑथर कर सकें या फ़िल्टर बाय पब्लिशर कर सकें, तो आपको ये एट्रीब्यूट्स और कैटेगरीज बनानी होंगी. अच्छा, ये हमने सिंपल यहाँ पर फ़िलहाल हम यही सेलेक्ट कर देते हैं कैटेगरी, और फीचर्ड इमेज दे दी, पब्लिश कर दें इसे. इसको ओपन करके देखें. तो अभी अगर हम देखें अपना प्रोडक्ट का पेज, यहाँ पर हमें साइड बार भी डिस्प्ले हो रहा है और डिस्क्रिप्शन मेरे ख्याल से ऐड नहीं किया एक जगह मैंने. अच्छा, स्टार्ट में आपका प्रोडक्ट का पेज कुछ इस तरह होगा. यहाँ पर साइड बार आ रहा है और कुछ चीज़ें सही पर नहीं आ रही, यहाँ पर कुछ डिस्प्ले नहीं हो रही, वो सारी जो चेंजेस हैं हम यहाँ कस्टमाइजेशन के सेक्शन में करेंगे. लेकिन फ़िलहाल हमें अपना फ्रंट पेज भी बनाना है. फ्रंट पेज के लिए हमें
अच्छा स्टार्ट के लिए हमने फ्रंट पेज पे ये अपने प्रोडक्ट भी डिस्प्ले करवाना है और हम अभी फिलहाल तो सारे क्रिएट नहीं कर सकते, तो फिलहाल कुछ प्रोडक्ट्स हम इंपोर्ट कर लेते हैं जिस सर हमने ब्लॉग्स इंपोर्ट किए थे। आपने जाना है वो अपेयरेंस में जाना है इसी तरह, नहीं सॉरी टूल्स में जाना है इम्पोर्ट में, इम्पोर्ट्स में जाके अभी जब हमने पहले ही वाले ऑप्शन नहीं थे लेकिन हमने वो कॉमर्स इंस्टॉल किया है तो उसके बाद हमारे पास ये ऑप्शन भी आ रहा है। ये रन इम्पोर्टर करें, जो आपने जो प्रोडक्ट्स इम्पोर्ट करने उसकी फाइल मैंने आपको उसी एसेट्स में दी है। यहाँ पर चूज फाइल करें, ये वाली जो फाइल है सिंपल प्रोडक्ट्स आपने ये ऐड करना है और इंपोर्ट कर दें। रन इंपोर्टर, आई गेस ये मेरे होस्टिंग अकाउंट का कोई इशू है, प्रोडक्ट्स इंपोर्ट नहीं हो रहे। फॉर एग्जांपल फिलहाल के लिए हम उसी एक प्रोडक्ट साथ चलते हैं। वैसे अगर आपके पास शायद हो जाए, ये मेरे कोई होस्टिंग अकाउंट का इशू है, उसका इशू आ रहा है, तो आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट्स इंपोर्ट कर लें। अभी हम जाते हैं होम पेज पर। सबसे पहले जो है हम मेन्यू में जाके हमारा जो अकाउंट का पेज है और बाकी पेजेस हैं वो ऐड कर लेते हैं। यहाँ से जिस तरह हमने बाकी पेजेस ऐड किए थे, अकाउंट का पेज सेलेक्ट कर लें आप और शॉप का पेज। अच्छा अब जो है, अब अगर हम अपने होम पेज पे जाएं तो ये विजिबल होंगे, हमें ये विजिबल हो गए। अच्छा अब हम डेवलपमेंट की तरफ जाते हैं, होम पेज और फुटर। हमारा फुटर जो है, मैंने कहा था कि हम फुटर यहाँ इस तरह डिज़ाइन नहीं करेंगे, हम अपना कस्टम फुटर डिज़ाइन करेंगे। लेकिन अगर हम अभी अपना जो फुटर डिज़ाइन करेंगे उनमें टाइम लग जाएगा, तो मैंने अगर आपने पहले ही इम्पोर्ट करने हैं तो मैंने एलिमेंटर के फोल्डर में पहले से ही डिज़ाइन किया हुआ है, होम पेज भी डिज़ाइन किया हुआ है और फुटर भी डिज़ाइन किया हुआ है। आप इसको क्या करते हैं, अपने पास इम्पोर्ट कर लें कि अगर हमारे पास एलिमेंटर में फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप जो अगर अपना पेज डिज़ाइन करेंगे, अगर आप फॉर एग्जांपल आप अपने लोकल उसमें डेवलपमेंट करते हैं, लाइव सर्वर में जाना है और आपने सिर्फ होम पेज डिज़ाइन किया है, एलिमेंटर पे सिर्फ काम किया है, तो आप वही एक्सपोर्ट करके अपने टेम्पलेट्स में जाके इम्पोर्ट भी कर सकते हैं। जो हमने एलिमेंटर प्लगइन इंस्टॉल किया उसी के साथ हमें ये दो मिले हैं, एलिमेंटर का भी मिला है और ये टेम्पलेट का भी कस्टम पोस्ट टाइप मिली है।
मैंने ये दोनों डिज़ाइन किए हुए हैं, एलिमेंटर का हेडर भी, होम पेज भी डिज़ाइन किया हुआ है और फुटर भी डिज़ाइन किया हुआ है। आप यहाँ पर आके दोनों इम्पोर्ट कर लें। होम पेज भी पहले होम पेज इंपोर्ट करें। ये हमारा होम पेज आ गया है, अब फुटर भी कर लेते हैं। अच्छा, जो हमने प्लगइन इंस्टॉल किया था हेडर एंड फुटर का, अब उसका वहां पर हम यूज करेंगे अपना कस्टम हेडर एंड फुटर बनाने के लिए। जो अब आप अपीयरेंस में जाएंगे, हेडर एंड फुटर हमने ऐड न्यू करेंगे, हमने फुटर बनाना है कस्टम। आप फुटर लिख लें। अच्छा, यहाँ से आपने सेलेक्ट करना है कि आप क्या बना रहे हैं, हेडर बना रहे हैं कस्टम या फुटर बना रहे हैं। कस्टम फुटर सेलेक्ट करें। अच्छा, आपने डिस्प्ले कहाँ करवाना है, इसकी ये फ्लेक्सिबिलिटी भी है कि आप जो है इसको अलग अलग फुटर बना सकते हैं। आप अपने ब्लॉग पेज के लिए अलग बना सकते हैं, प्रोडक्ट पेज के लिए अलग फुटर बना सकते हैं, और अगर आपने एक ही बनाना है एंटायर वेबसाइट के लिए तो आप एंटायर वेबसाइट के लिए सेलेक्ट कर दें, और यहाँ पर एलिमेंटर फुल विद का टेम्पलेट सेलेक्ट कर दें। पब्लिश करें। अब जाएंगे एडिट विद एलिमेंटर। एलिमेंटर का कुछ इंटरफेस ऐसे होगा, अगर अभी जैसे ही हमने ये क्रिएट किया है और अगर अब हम अपनी वेबसाइट पर जाएं तो हम ये फुटर ये गायब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब जो हम जो फुटर बनाएंगे वो यहाँ पर बनाएंगे अपने कस्टम, तो ये जो थीम वाला फुटर है ऑटोमेटिकली गायब हो जाएगा। तो अब जहाँ पर हम जो भी एडिट करेंगे या जो भी हम डेवलप करेंगे, डिज़ाइन करेंगे, वो सारा हमारा फुटर में यहाँ नीचे डिस्प्ले होगा। अभी यहाँ पर बहुत ईजी है, ड्रैग एंड ड्रॉप ही है। अगर फॉर एग्जाम्पल, मैं सब कुछ यहाँ नहीं समझा सकता सेशन में, अगर हम देखें हम किस तरह बनाते हैं, नीचे सेक्शन बनाना है तो यहाँ ऐड करेंगे, एक सेक्शन ऐड करेंगे। अगर हमने कोई फॉर एग्जांपल इमेज देनी है, फॉर एग्जांपल सबसे पहले तो आप ये समझें कि कोई भी विजिट आप ऐड करेंगे तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, एक कंटेंट का, एक स्टाइल का और एक एडवांस का। कंटेंट ये समझ लें कि आपका HTML है, यानी कि आपने जो भी कंटेंट ऐड करना है, और स्टाइल वो होगा जो आपने CSS अप्लाई करनी है, और एडवांस में भी आपको CSS ही होगी, लेकिन एडवांस CSS होगी, फॉर एग्जाम्पल मार्जिन वगैरह और डिफरेंट सेटिंग्स हैं इसमें। सारी सेटिंग्स हम यहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकते, तो आपने जो इम्पोर्ट किया टेम्पलेट उसको अगर आपने ऐड करना है तो यहाँ पर हम जाएंगे, यहाँ पर आपने ये नीचे ये सेलेक्ट करना है, माया टेम्पलेट्स में जाएंगे और जो हमने फुटर का पहले बनाया हुआ है उसको इम्पोर्ट कर लेंगे। अच्छा, ये सारा कुछ जो डिज़ाइन है मैंने इसी एलिमेंटर पे ही किया है। सबसे पहले मैंने क्या किया था कि ये तीन सेक्शन यहाँ सेलेक्ट करके तीन सेक्शन बनाए थे। यहाँ पर मैंने एक इमेज ऐड की है और एक टेक्स्ट वाला टेक्स्ट विजिट ऐड की है। ये इन विजिट्स की मैं बात कर रहा था कि एलिमेंटर की डिफ़ॉल्ट हमारे पास ये विजिट्स होती हैं, और कुछ जो है प्रो हैं, ये आपको जब आप एलिमेंटर प्रो है वो इंस्टॉल करेंगे तब मिलेंगी, और कुछ नीचे जो हमने प्लगइन्स इंस्टॉल की हैं उनके आ रहे हैं। फॉर एग्जांपल, हमने एसेंशियल एडवांस के और प्रीमियम एडवांस के और जो वूल एंटर डाउनलोड किया था, प्लगइन डाउनलोड किया था, ये सारे उनके विजेट्स हैं। तो हमें इनकी कहीं ना कहीं ज़रूरत पड़ ही जाती है, अगर हमारे पास कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन है तो इन सब विजेट्स की हमें ज़रूरत पड़ जाती है। और ये बहुत आसान है, आप एक को ड्रॉप करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, मतलब आपको देख ही पता चल जाएगा कॉन्टेंट में आपने क्या करना है, सेटिंग्स और सारा कुछ। इसको अपडेट करें। अब हमारा फुटर कुछ, एक मिनट,
आई गेस मेरे सर्वर साइड पे कोई इशू आ रहा है, मुझे डोमेन शिफ्ट करनी पड़ेगी अपनी. मेरे सर्वर साइड पे कोई इशू आ रहा है, मैं अपनी जो यही वाली जो जो मैं आपको दिखा रहा था, मैं इसी पे शिफ्ट हो रहा हूँ. अच्छा, यही सारी सेटिंग्स मैंने यही की हैं. अगर हम जाएं अपेयरेंस में, हेडर्स एंड फुटर्स, यहाँ फुटर मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, मैं इसको एडिट विद एलिमेंटर देखूँ तो मैंने यही वाला जो इम्पोर्ट किया है वही यहाँ पर डिज़ाइन किया हुआ है. इसी तरह आपने इसको इंपोर्ट करके सेव कर देना है. सेव करने के बाद जब आप अपने पेज पे जाएंगे तो आपको जो फुटर है इसकी जगह, जो हम यहाँ पर ब्लैंक नज़र आ रहा था उसकी जगह आपको, अगर मैं यहाँ डिस्प्ले करूँ, तो ये जो ब्लैंक नज़र आ रहा था उसकी जगह आपको ये वाला नज़र आएगा जो मैंने बनाया. अच्छा, आपने ये इंपोर्ट अगर कर लिया हो तो उसके बाद फिर आप जाएंगे होम पेज पे. होम पेज पे जाएंगे, पेजेस में जाके ऑल पेजेस, अपने होम पेज पे जाएं. अच्छा, होम पेज जो है यहाँ पर मैंने इसी तरह एलिमेंटर से ही डिज़ाइन किया है. अगर आपने जो मैंने टेम्पलेट दिया वो इंपोर्ट करेंगे तो आपको इसी तरह का इंटरफेस नज़र आएगा. मैंने एक एक सेक्शन दिया है, ऐड किया है, उसके बाद मैंने यहाँ से टाइटल सेलेक्ट किया है, वो दिया है. यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड इमेज सेक्शन में दिए, बिल्कुल ईजी है. अगर आप देखेंगे तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा, प्रैक्टिस करेंगे साथ साथ. सेक्शन में जाके अपना बैकग्राउंड इमेज ऐड करें, उसके बाद फिर मैंने इस तरह का ये वाला सेक्शन बनाया है. एक मैंने चार कॉलम सेलेक्ट किए हैं, चार कॉलम में, उसके बाद मैंने एक इमेज बॉक्स सेलेक्ट किया है. यहाँ से इमेज बॉक्स सेलेक्ट करके उसको आइकन दिया है और यहाँ पर उसका कलर चेंज किया है. उसके बाद प्रोडक्ट्स में जाके मैंने जो प्रोडक्ट्स इंपोर्ट वाली फ़ाइल दी आपने वो इंपोर्ट करनी है. इंपोर्ट करने के बाद मैंने जो वूल एंटर वाला एक प्लगइन इंस्टॉल किया था, ये उसका विजेट है. अगर आप प्रोडक्ट सर्च करेंगे यहाँ पर तो यहाँ दरमियान यहाँ पर आपको ये वाला विजेट मिलेगा, एक WL यूनिवर्सल प्रोडक्ट लेआउट. इसको अगर आप ड्रॉप करेंगे तो स्टार्ट में, इसको मैं पहले डिलीट कर देता हूँ जो पुराना है, स्टार्ट में आपको कुछ इस तरह का मिल रहा होगा. आपने यहाँ पर लेआउट सेलेक्ट करना है, कॉलम्स 4. अच्छा, उसके बाद फिर आपने, फॉर एग्जांपल आपको प्रोडक्ट जो फ्रंट पे डिस्प्ले करवाने हैं, हमने फ्रंट पे क्या किए हैं, रीसेंट प्रोडक्ट्स. लेकिन अगर आप कुछ और डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, या जो ज़्यादा सेल हुए हैं वो डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, या फीचर्ड वाले डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, तो वो सारी सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं. यहाँ पर हमने रिसेंट सेलेक्ट किया हुआ है मैंने. आप कोई भी आगे चेंज कर सकते हैं, फीचर्स कर सकते हैं, बेस्ट सेलिंग कर सकते हैं, कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं. और उसके बाद लिमिट प्रोडक्ट कर सकते हैं कि आपको फ्रंट पेज पे हमने चार डिस्प्ले करवाने हैं, तो आप यहाँ पर चार कर लें. और चार कॉलम सेलेक्ट किए हमने, चार प्रोडक्ट सेलेक्ट किए, और बाकी सारी सेटिंग्स जो हैं ये टाइटल वगैरह की, या आप स्टाइल में जाके करेंगे. स्टाइल में जाएंगे तो हम इनकी टाइपोग्राफी, कलर, सारा कुछ यहाँ से चेंज कर सकते हैं. बहुत सिंपल है, आपने यहाँ पर टाइपोग्राफी सेलेक्ट करनी है, कलर चेंज करने हैं, जो भी चेंज करना है वो यहाँ पर आप सारा कर सकते हैं. उसके बाद फिर ये लेटेस्ट न्यूज़ का सेक्शन है, यहाँ पर मैंने टाइटल ऐड किया है. उसके बाद फिर ब्लॉग,
ब्लॉग को ऐड करने के लिए अगर आपने ये वाला विजेट ऐड करना है, यहाँ पर सिंपल सर्च करें पोस्ट का। पोस्ट के बाद आपने यहाँ पर प्रीमियम का मैंने यूज़ किया हुआ है, प्रीमियम ब्लॉग का विजेट आप ऐड करेंगे, बल्कि हम ऐड कर देते हैं, ये पुराना डिलीट कर देता हूँ। अच्छा, इनिशियल ये है, आपने क्या करना है कि जिस तरह हमने पहले बनाया हुआ था वो वाला अगर आपने करना है तो यहाँ पर कार्ड सेलेक्ट करना होगा और कॉलम्स इसी तरह फोर करने हैं, और डिस्प्ले टाइप में आप मल्टीपल इसमें सेटिंग कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पर क्या क्या डिस्प्ले करना है, आपने डिस्क्रिप्शन डिस्प्ले करनी है या सारी चीज़ें डिस्प्ले करनी है नहीं, या हाइड करनी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से डिस्क्रिप्शन हाइड करना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं इसको हाइड कर दूँगा, ये हाइड हो गया। उसके बाद अब अपडेट करेंगे। अगर आपने वो इम्पोर्ट किया हुआ होगा तो अगर मेरे इम्पोर्ट करने का वो जो इम्पोर्ट करने का और आपको देने का मकसद यही है कि आप चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको इम्पोर्ट करें और यहाँ से सारी सेटिंग का देख लें कि मैंने किस तरह की हुई है, मैंने बैकग्राउंड इमेज कैसे दी हुई है, यहाँ पर मैंने ओवरले कैसे दिया हुआ है। अच्छा, ये वाला तो था हमारे डेस्कटॉप के लिए। अगर आपने मोबाइल के लिए इसको रिस्पॉन्सिव बनाना है तो यहाँ पर आप इसको कर सकते हैं, यानी कि आप इसको यहाँ पर जो चेंजेस करेंगे वो आपके लिए मोबाइल के लिए चेंजेस होती रहेंगी। या मैंने पहले से इसको रिस्पॉन्सिव बनाया हुआ है, अगर आप देखेंगे यहाँ से वैसे बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमने इसको मोबाइल के लिए सेंटर अलाइन करना है, यहाँ पर हमने इसको सेंटर अलाइन कर दिया मोबाइल के लिए, और अगर डेस्कटॉप के लिए आप जाएंगे तो वैसे ही डिस्प्ले होगा, यानी कि आपकी जो सेटिंग्स है वो डिफरेंट है, डेस्कटॉप के लिए अलग है, मोबाइल के लिए अलग है। इसके इस तरह आप एलिमेंटर से कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन भी बना सकते हैं। आप इसको अपडेट करें, होम पेज पर जाएँ, अच्छा बस 10 मिनट्स और उसके बाद फिर अगर हम देखें तो हमने यहाँ पर जो हम पुराना बना रहे थे उसमें एक इशू आ गया फिलहाल, लेकिन अगर मैं दिखाऊँ आपको शॉप का पेज, या प्रोडक्ट का पेज, हेलो हेलो, यस वी कैन हियर यू, आ रही आपकी आवाज। अब आपका माइक म्यूटेड है। अच्छा, हम वाइंड अप करते हैं। हमारा जो यहाँ पर हम डिज़ाइन कर रहे थे उसमें यहाँ साइड बार डिस्प्ले हो रहा है, और अगर हम ऐड टू कार्ड करें और यहाँ व्यू कार्ड के सेक्शन में जाएं, ये जो पेजेस हैं प्रोडक्ट का पेज और व्यू कार्ड का पेज, ये सारे इसी के साथ हमें मिले हैं। वो कॉमर्स हमने इंस्टॉल किया है उसी के साथ मिले हैं। और अगर हम प्रोसीड टू चेकआउट करें, यहाँ पर साइड में ये नज़र आ रहे हैं, साइड बार नज़र आ रहे हैं। और लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें अपने इसमें जो हमारे पास इसमें हैं, तो यहाँ पर ऐसा कोई साइड बार नहीं है। वो इस तरह है कि आपने इसी तरह करना है जिस तरह हमने बाकी होम पेज में किया है और जो ब्लॉग का पेज किया था कि हमने उसका टेम्पलेट चेंज किया था। एडिट पेज में जाके एलिमेंटर फुल वेट टेम्पलेट सेट करेंगे तो ये आपका साइड बार जो है यहाँ से रिमूव हो जाएगा। और मेन चीज़, लास्ट चीज़ हमारे पास रहती है ये साइड बार, शॉप का साइड बार, ये हमने डिस्कस नहीं किया कि हमने ये किस तरह करना है। उसके लिए आपने क्या करना है, आप यहाँ पर जाएंगे अपेयरेंस में, विजिट्स में जाएंगे, विजिट्स में जाने के बाद जो वू कॉमर्स का साइड बार है, अगर आप इनिशियल में देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं नज़र आएगा। मैंने यहाँ पर क्या ऐड किया हुआ है, अपना एक मैंने सर्च प्रोडक्ट ऐड किया हुआ है, एक फ़िल्टर भी ऐड किया हुआ है, और एक फ़िल्टर बाय कैटेगरीज ऐड किया हुआ है। तो अगर आपने ऐड करना है यहाँ पर साइड बार में, स्टार्ट में आपको यहाँ पर कुछ नहीं मिलेगा, और आपने अगर वन बाय वन ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड करेंगे। फ़िल्टर बाय, फॉर एग्जांपल फ़िल्टर बाय प्राइस है, यहाँ पर सेलेक्ट करके आप ऐड टू साइड बार करेंगे, ऐड विजिट करेंगे तो वहाँ पर ऐड हो जाएगा। आपने फ़िल्टर बाय रेटिंग करना है, आप ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक फ़िल्टर बाय प्राइस ऐड किया हुआ है, और एक सर्च प्रोडक्ट्स ऐड किया हुआ है, और एक मैंने कैटेगरीज ऐड की हुई हैं। कैटेगरीज आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएगा, ये इसको ऐड करेंगे, यहाँ पर ऐड विजिट करेंगे तो आपके वू कॉमर्स साइड बार में ऐड हो जाएगा।
अच्छा, अगर आप अपना फिर रीलोड करें ऐड करने के बाद, तो आपको इसी तरह विजिबल विजिबल होगा अपना साइड बार। तो ये था आपके पास जो मेन कंक्लूजन, ये कि अगर आप जो भी वू कॉमर्स की वेबसाइट बनाएंगे, आपको शॉप का पेज और अकाउंट का पेज और जो ये वाले जो चेकआउट का पेज, ये वाले पेजेस आपको वू कॉमर्स के साथ मिलेंगे, और उनकी जो कस्टमाइजेशन है और बाकी चीज़ें हैं वो आप थीम की कस्टमाइजेशन सेटिंग में जाके करेंगे, और बाकी जो होम पेज आपने कंटेंट बनाना होगा वो आप कोई भी पेज बिल्डर बना के यूज़ करके बना सकते हैं। आप एलिमेंटर यूज़ कर सकते हैं, ब्रिजी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपने हेडर एंड फुटर बनाना है तो आप अपना जो थीम का डिफॉल्ट है वो भी यूज़ कर सकते हैं, और आप अपना कस्टम भी बना सकते हैं। कस्टम के लिए आपके पास मेन प्लगइन हैडर एंड फुटर, और आपने अगर वू कॉमर्स के लिए बाकी एडवांस फंक्शनैलिटीज बचती हैं, वो जिस तरह पेमेंट इंटीग्रेशन वगैरह, वो आप यहाँ पर वू कॉमर्स की सेटिंग में जाके कर सकते हैं। डेट्स ऑल फ्रॉम साइड, अगर कोई क्वेश्चन है तो प्लीज। Thank you so much, Hassan. Such an informative and interactive session. Please, if any of you have any questions, please feel free to ask and you can write it in the chat. I think there are no more questions, so we will conclude our session over here. And feedback forms are also being shared in the chat. Please fill them to get the certificates. And to stay up to date about our upcoming events, please follow the links that are also given in the meeting chat. Guys, thank you, Hassan, once again. You were brilliant. It was lovely having you. Inshallah, we'll conduct more of such events as well. And the participants, you know, they can share their feedback. They can recommend more events. What do you guys want to see us do more? Tell us, maybe in the chat or the feedback form, or you can approach us on our emails or on our social media. So thank you, Hassan, once again.